بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي وفقنا للتعليم والتعلم والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي هو سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه الذين هم مصابيح الظلم أما بعد فأولا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رضينا بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا وفي محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا على هذه شهادة نحيا وعليها نموت إن شاء الله حضرات معزز ناظرین و سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ چند ایام قبل بہت سارے اپنے محبین کے اصرار پر شروع کیے گئے سوال و جواب کی یہ دوسری نشست ہے اس سے پہلی والی نشست میں آپ بھائیوں کے بہت سارے سوالات کے جوابات اختصار کے ساتھ پیش کیے گئے تھے اس میں بہت سارے ہمارے بھیجے ہوئے بھائیوں کے سوالات باقی رہ گئے تھے تو انہی بقیہ سوالوں کا جواب اس وقت ہی اس مجلس میں اختصار کے ساتھ پیش کرنے کا ارادہ ہے سوال بھیجنے والے اکثر حضرات سلام بھیجتے ہیں تمام بھائیوں کو جواب سلام میں عرض ہے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سوال بھیجنے والے حضرات بڑی دعائیں کرتے ہیں اللہ تعالیٰ شان ہوں ان کی نیک تمناؤں کو پورا فرمائے اور جو دعائیں وہ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ شان ہوں ان دعاؤں کو ہر شخص کے حق میں قبول فرمائے ہمارے حق میں بھی اور خود ان کے حق میں بھی اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اور آپ کو بھی پختہ ایمان اچھا علم بہترین اعمال عمدہ اخلاق بہترین صحت پاکیزہ کردار اور تمام مشکلات سے تحفظ اور سلامتی اور تمام طرح کے خواب پورا کرنا نصیب فرمائے اللہ جل شانہ ہمارا دین اور ہمارا دنیا ہماری دنیا اور ہماری آخرت ہر جگہ کامیابیوں سے کامرانیوں سے اور خوبیوں اور پاکیزوں سے سرفراز فرمائے آمین حضرات آپ بھائیوں میں سے جن کے سوالات کے جوابات آپ تک پچھلی مجلس میں پہنچائے گئے تھے ان کی طرف سے بھی بہت حوصلہ افزائی کی باتیں آئیں اور بہت سارے بھائیوں نے اطلاع بھیجی کہ ہم کو ہمارے سوال کا جواب مل گیا اور تشنگی دور ہو گئی اس وقت آپ حضرات کے بھیجے ہوئے سوالات ان کا مختصر جواب اس وقت پیش کیا جا رہا ہے سماعت فرمائیں سوال بھیجنے والے ہمارے بھائی ہیں عنایت اللہ شیخ صاحب جانی پورہ جموں سے یہ سوال بھیجتے ہیں ماہ رمضان میں کیا ہر دن برابر ہے یا جمعہ اور پیر یعنی سوموار کا دن کچھ زیادہ درجہ رکھتا ہے لوگ عام پورے سال میں نفلی روزے پیر اور جمعرات اور جمعے کو رکھا کرتے ہیں چند لوگ اس ماہ بھی ان دونوں کا درجہ برابر رکھواتے ہیں اور بچوں سے روزہ رکھواتے ہیں اس بارے میں وضاحت فرمائیں جواب اس کا یہ ہے کہ رمضان کے علاوہ باقی پورے سال میں یقیناً جمعرات سوموار اور جمعہ ہفتے کی بقیہ ایام کے مقابلے میں نسبتاً افضل ہیں اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی مثلاً پیر کے دن کے متعلق فضیلت بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ اسی دن میں پیدا ہوا ہوں جمعے کی فضیلت جمعے کے کو کہا جاتا ہے سید الایام ظاہر ہے یہ جو تین ایام ہیں ان تینوں ایام کو دوسرے باقی دنوں پر فضیلت حاصل ہے رمضان کے ایام میں بھی ان تینوں کو رمضان کے دوسرے دنوں کے مقابلے میں جزوی طور پر فضیلت ہے لہذا اگر رمضان کے دنوں میں گھر والے اپنے بچوں سے کہیں گے کہ دیکھو رمضان چل رہا ہے کل جمعے کا روزہ ہے آپ بھی روزہ رکھ لیں یا رمضان چل رہا ہے کل سوموار کا دن ہے سوموار کے دن میں اور بھی فضیلت ہوتی ہے آپ اس دن روزہ رکھیں تو رمضان کی فضیلت بھی جمع ہو گئی اور پیر یا جمعے کی جو فضیلت اپنی ہے وہ بھی جمع ہو گئی تو اس طرح سے یقیناً دو فضیلتیں جمع ہو جائیں گی اور اگر ان دو فضیلتوں کی وجہ سے زیادہ اہتمام کیا جائے تو اس میں کوئی مذاق نہیں ہے جمعرات کی اپنی الگ فضیلت ہے جمعہ کی الگ فضیلت ہے سوموار کی الگ فضیلت ہے ایام کی فضیلت اللہ ہی نے دن بھی اللہ نے بنائے اور دنوں کے اندر خصوصیت اور فضیلت وہ بھی اللہ نے رکھی مہینے سارے اللہ کے بنائے ہوئے ہیں رمضان کو اللہ نے فضیلت بخشی ربیع الاول کی اہمیت یہ ہے کہ اس میں اللہ کے نبی اعظم دنیا میں تشریف لائے ذی‌الحجہ کی فضیلت یہ ہے کہ اس میں حج ہوتا ہے غرض یہ کہ جیسے مہینوں کی فضیلت ایسے ایام کی بھی فضیلت ہے
मीर नासिर साहब हैदरपुरा से नगर से सवाल करते हैं, अगर कोई माह रमजान में किसी भी महीने के जुमे की तारीख माह रमजान में या किसी भी महीने की जुमे के दिन इंतकाल कर जाए तो उसके लिए कोई बशारत है? क्या उसको अजाबी कब्र माफ है? अगर ऐसा है तो क्या कोई भी गुनहगार इस दरमियान इंतकाल कर जाए तो उसका क्या होगा? जवाब उसका यह है कि जुमे के दिन वफात पाने पर अहादीस में फजीलत मौजूद है, रमजान मुबारक में किसी की वफात हो जाए उसकी भी फजीलत मौजूद है, उस फजीलत से वो जरूर फायदा उठाएगा लेकिन उससे जो गुनाह हुए होंगे उन गुनाहों की सजा अलग लगेगी। मसलन फर्ज करते हैं खुदा न खास्ता किसी शख्स ने हराम दौलत जमा की हो और इस हराम दौलत की वजह से जाहिर है उसने गुनाह किया है, लोगों पर जुल्म किया है, लेकिन अगर उसके रमजान में उसकी वफात हो गई तो रमजान की वफात की वजह पर उसको जो फजीलत है वो मिलेगी, मगर जो माली एतबार से उसने दूसरों पर जुल्म किया है वो माफ नहीं होगा क्योंकि मालियात का जुल्म अलग है। इसी तरह से मसलन किसी शख्स ने नमाजें जानबूझकर छोड़ी हैं और ये जुर्म किया है मगर जुमे के दिन उसकी वफात हो गई तो जुमे के दिन के वफात की बिना पर उससे जो फजीलत है वो उसको जरूर मिलेगी, लेकिन नमाज छोड़ने पर जो उसका मुआवजा होगा वो खत्म होने वाला नहीं, वो मुआवजा जरूर होगा। ये दोनों अलग अलग चीजें हैं। यानी एक शख्स ने मसलन जहरीली चीज खाई, उस जहरीली चीज का नुकसान होगा और उसके साथ ही अगर वो दूसरी कोई फायदेमंद चीज खा रहा है उसका फायदा भी होगा। फायदे की चीज अपनी जगह है, जहरीली चीज अपनी जगह है। एक इंसान रमजान में रोजा रखता है मगर नमाज नहीं पढ़ रहा है, नमाज छोड़ने का गुनाह अपनी जगह रहेगा, रोजा रखने का सवाब अपनी जगह में होगा। इसी तरह से इस मसले में भी जनाब समीर अहमद साहब बड़गाम से सवाल करते हैं, कोई मुसलमान शैतान के वसवसों की वजह से कुरान पर शक हो जाए, फिर वो शक यकीन में बदल जाए और ऐसा ऐसा कुरान का ही इनकार कर दे, यहां तक कि वो इतना सख्त मुतकब्बिर हो जाए कि इस्लाम के हर बात उसे कबूल न हो, उस हालत में इंसान क्या करे? जाहिर है ऐसा शख्स जिसको पहले शक की बीमारी हो गई और शक की बीमारी बढ़ते बढ़ते यहां तक पहुंच गई कि वह सरे से कुरान का इनकार करने लगा, तो ऐसा शख्स जो है वो समझ लिया जाए कि वो खतरनाक तरीन कैंसर का शिकार हो गया। अब इस कैंसर पेशेंट का इलाज अपने घर में नहीं हो सकता और घर में बैठ करके नहीं हो सकता, इस कैंसर पेशेंट का इलाज जो है वो किसी डॉक्टर के पास ही होगा। लिहाजा मोना ऐसे शख्स को जिसको ये बीमारी लग गई और बीमारी ने बढ़ते बढ़ते अखीर उसका ईमान भी छीन लिया, शक की बीमारी ने उसको उस सतह पर पहुंचा दिया कि उसका ईमान खत्म हो गया। जाहिर है जब उसने कुरान का इनकार कर दिया तो ईमान खत्म हो गया। कुरान के इनकार करने के माना यह है कि वह अल्लाह का भी इनकार करने वाला होगा, अल्लाह के नबी का भी इनकार करने वाला होगा, तो इस सतह पर पहुंच करके उसका ईमान खत्म हो चुका है। अब इसके लिए इलाज एक ही है, किसी काबिल एतमाद मुस्तनद आलिम से इसके मुलाकात कराई जाए, उसके शकों को शुबात को दूर करने की कोशिश की जाए, साथ में हिदायत की दुआएं की जाएं और वो खुद अगर उसको एहसास हो तो अपने लिए हिदायत की दुआएं मांगे, और इस बीच में अगर कोई ऐसा साहिब इल्म शख्स जो पहले ईमान से महरूम था और अल्लाह ने उसको ईमान की दौलत अता फरमाई, उससे मुलाकात करें। अब मुलाकात करने के बाद फिर वो ईमान की तरफ कैसे आया और फिर ईमान की तरफ आकर के फिर उसने कैसे अपने कन्वर्जन किया और ईमान की तरफ आकर के फिर उसने कैसे दीन में आगे बढ़ा, उससे मुलाकात करने पर भी असर होता है। और आखिरी तजवीज़ ये है कि जिन भाइयों ने ईमान कबूल किया हो उनके हालात पर जो लिखी हुई किताबें हैं उन किताबों का मुताला किया जाए। इस सिलसिले में सैकड़ों किताबें हैं जिनमें सिर्फ उन तमाम भाइयों के हालात उनकी जुबानी लिखे हुए हैं जिन्होंने इस्लाम कबूल किया, यानी वो नॉन मुस्लिम भाई जो इस्लाम कबूल करके अब वो इस्लाम की खिदमत अंजाम दे रहे हैं और इस्लाम के मुताबिक जिंदगी गुजार रहे हैं, उनके लिखी गई किताबों का मुताला जरूर किया जाना चाहिए। यह भी सबब बनता है कि इंसान वापस ईमान की तरफ आ जाए, साथ में उसके लिए दुआएं की जाएं। जिस आदमी की हालत ये हो गई कि वो ईमान वाला पैदा हुआ था, फिर शक की बीमारी लग गई और शक की बीमारी बढ़ते बढ़ते आखिर में वो इस सतह पर पहुंच गया कि वो ईमान से महरूम हो गया, ऐसा शख्स काबिल रहम भी है, काबिल तर्स है, और समझाने की कोशिश होनी चाहिए और उसके लिए दुआएं भी की जानी चाहिए। अल्लाह ताला वापस हिदायत की तौफीक अता फरमाए। अल्ताफ हुसैन डार साहब काजियाबाद लंगेर से सवाल करते हैं, अगर हम कोई फर्ज नमाज अलग से यानी अकेले पढ़ें तो इस सूरत में हम पहली दो रकातों में जहरी करार कर सकते हैं या नहीं? मुख्तसरन जवाब यह है कि फजर और मगरिब और इशा की नमाज जमात के साथ पढ़ी जाती है तो जहरी खैरात करना वाजिब है, और अगर कोई अकेले ये नमाजें पढ़ेगा तो जहरी खैरात करने की इजाजत है, बल्कि ज्यादा बेहतर है कि जहरी खैरात की जाए, लेकिन इतना ज्यादा जहर भी ना हो कि आवाजें बाहर तक जाएं, इतना जहर कर सकते हैं कि खुद आराम के साथ अच्छी तरह से सुन सके। अगला सवाल इनका है कि क्या फैमिली प्लानिंग करने वाले के पीछे नमाज पढ़ना जायज है या नहीं, क्या उसकी अजान देना जायज है या नहीं?
फैमिली को लाने करने के माना यह है कि बच्चा पैदा करने की जो कुव्वत तौलीद अल्लाह ने इंसानों को अता की है उस कुव्वत तौलीद को खत्म कर दिया जाए, यानी आगे बच्चा पैदा करने की सलाहियत को जाम कर दिया जाए। ये बच्चे को पैदाइश से रोकने को जो सिस्टम अल्लाह ने अता फरमाया है उस सिस्टम को फेल करना ये संगीन तरीन जुर्म है, इस्लाम में ये हराम है। इसलिए अगर किसी शख्स ने ये जुर्म किया है तो यकीनन उसने एक हराम काम किया है। ऐसा शख्स जब तक तौबा नहीं करेगा, अपने इस जुर्म का एतराफ नहीं करेगा और इस जुर्म के जुर्म होने का उसे एहसास नहीं होगा, तब तक उसने एक ऐसा जुर्म किया है जो जुर्म इस इंसान को फासिक बना चुका है। जैसे दूसरे बहुत सारे जराइम हैं जिन जराइम के मेहर पर आदमी फासिक हो जाता है, इसी तरह से यह शख्स भी फासिक हो गया है। दूसरे तमाम गुनाहों से तौबा करना लाजिम होता है, इस गुनाह से भी तौबा करना लाजिम है। अलबत्त इसके साथ एक पहलू और भी है, वो ये कि बाज़ हज़रात को वाक़ियतन मजबूरी होती है बच्चा बैन कराने की। मसलन किसी की अहलिया को 3-4 ऑपरेशन इससे पहले आ चुके हैं, अब वो मजीद बच्चा कंसीव करेगी तो खतरा है उसकी जान को, और डॉक्टर सख्ती के साथ मना कर रहे हैं कि अब ये इसका हमल नहीं ठहरना चाहिए, तो वहाँ मजबूरी और ज़रूरत है। इसी तरह से कोई खातून हार्ट पेशेंट हो और डॉक्टर ताकीद के साथ कहें कि अब ये बच्चा जो ये औरत जो है वो हमल सहारने के काबिल नहीं है, तो वहाँ बच्चा की पैदा, यानी जहाँ शरीयत इजाज़त दे बच्चा बंद कराने की, वहाँ अगर किसी शख्स ने फैमिली प्लानिंग की है तो वहाँ वो जुर्म नहीं है, और अगर किसी ने बिला ज़रूरत कैसा किया है तो ये संगीन जुर्म है, और जब तक ये तौबा नहीं करेगा तब तक इसका ये गुनाह उसके सर पर बाकी रहेगा। माशा अब्दुल हमीद साहब राथर लोलाब से सवाल करते हैं, 29 रमजान को अगर रात में 10 बजे तक चांद नजर ना आए तो क्या लोग तरावी पढ़ें, इंतजार करें? अगर किसी ने तरावी पढ़ी तो उसको गुनाह तो नहीं है? जवाब यह है, 29 तारीख की शाम को ठीक इशा की नमाज पर अपनी नमाज पढ़नी चाहिए। तरावी की नमाज का वक्त हो गया तो तरावी की नमाज पढ़नी चाहिए, क्योंकि उस वक्त रमजान है। रमजान इस वजह से है कि रमजान तो चल रहा है, ईद के होने का इम्कान है, रमजान का होना यकीनी है, इसलिए तरावी पढ़ लें। उसके बाद फिर अगर उसके बाद अगर चांद होने का ऐलान होता है तो ये तो तरावी सारी पढ़ी गई है, इसका नफलों का सवाब होगा, जाया नहीं होगी, गुनाह होने को तो सवाल ही नहीं है, क्योंकि ये नमाज पढ़ी गई है, क्योंकि गुनाह का काम नहीं किया गया है, ये नमाज पढ़ी गई है और ये सोचकर पढ़ी गई है कि रमजान चल रहा है। उस वक्त नहीं मालूम था कि रमजान खत्म हो चुका है, बाद में देर से रात के 10 बजे आधी रात अगले दिन सुबह को अगर ये पता चल जाए कि साहब चांद हो चुका है तो रात को जो हमने तरावी पढ़ी थी वो तरावी अब तरावी नहीं रही, उसका सवाब नफलों का सवाब होगा और यकीनन सवाब होगा, जाया नहीं करेगा। अल्लाह ताला शानो तो कुरान करीम में फरमाते हैं वमा कान अल्लाह लियुदिया ईमानकुम, अल्लाह तुम्हारे अमाल जाया नहीं करेंगे। तो इसलिए जो बंदा ने अमल किया है उस अमल को उसे लाजमन सवाब मिलेगा। यह नमाज है, इसमें जो पढ़ा गया है वह सारी इबादत की चीजें हैं, और वो जो दुआएं की गई हैं वो दुआएं भी यकीनन दुआएं हैं, वो सारे अमाल हैं, इसलिए गुनाह की बात ही नहीं है। माशा खुर्शीद अहमद साहब रामबन से सवाल करते हैं, आम तौर पर देखा जाता है कि ईद के दिन लोग इज्तिमाई शक्ल में नमाज फजर के बाद कब्रिस्तान जाते हैं फातिहा पढ़ने, और जिस घर पर मैयत होती है वहां पर ईद के दिन जाते हैं, कुरान और सुन्नत की रोशनी में रहनुमाई फरमाएं। देखिए, पहली बात यह है कि कब्रिस्तान जाने की अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने तरगीब दी, चाहे हदीस में है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के इरशाद मुबारक है, कुंतु नहैतुकुम अन ज़ियारतिल कुबूर, मैंने कब्रिस्तान जाने से तुम्हें मना किया था, अला अब सुनो, ज़ूरूहा अला फ़ज़ूरूहा, जरूर तुम अब कब्रिस्तानों की ज़ियारत करो, फ़इन्नहा तुज़क्किरुल आखिरा, ये तुमको आखिरत की याद दिलाएगी। तो कब्रिस्तान जाने की अल्लाह के नबी ने इजाजत दी, फिर कब्रिस्तान जाकर के वहां उन मुर्दों के लिए दुआए मग़फ़रत और इसारे सवाब करना। इंसान फितरी तौर पर चाहता है कि अपने प्यारों को और अपने बड़ों को, जिनके हम नस्लें हैं, जिनके मावलादे हैं, जिनके हम रिश्तेदार हैं, उनको हमारी तरफ से कोई ना कोई राहत मिले, और राहत जो है वो दो ही तरह से है, ये सारे सवाब और साथ में दुआए मग़फ़रत। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने भी वालदेन की कब्रों की ज़ियारत करने की तरगीब दी है, चुनांचे एक सहाबी ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे वालिद की वफ़ात हो गई है और मुझे जी चाहता है कि मैं उनके लिए कुछ करूँ, तो आपने फरमा उनका कब्रों की ज़ियारत क्या करो, गरज ये कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम खुद भी और उनका करते कब्रिस्तान तशरीफ ले जाते थे और औरों को भी हुक्म देते थे कब्रिस्तान तशरीफ जाने का, और ये इस्लामी मुआशरे में एक खसूसियत है कि लोग शौक़ के साथ, जज्बे के साथ और ईमानी हमदर्दी की बुनियाद पर अपने कब्रिस्तानों में जाते हैं और अपने मुर्दों के लिए दुआए मग़फ़रत ये सारे सवाब करते हैं। खुशी के मौके पर और जी चाहता है कि कब्रिस्तानों में जाएँ। अब ये खुशी के मौके पर जाना ये शरीयत का हुक्म नहीं है, ये खुद की चाहते हैं,
ईद के दिन खास तौर पर मुतय्यन करना कि हमें कब्रिस्तान जाना ही जाना है, यह कोई शरीयत का हुक्म नहीं है। इस्लाम ने कुछ अहकाम ऐसे दिए हैं जिसमें कोई टाइमिंग नहीं है। अब हम इस्लाम की तरफ ये मंसूब नहीं कर सकते कि इस्लाम ने हुक्म दिया ईद के दिन कब्रिस्तान जाओ, नहीं। इसलिए अगर कहीं लोग इसको इतना मामूल बना लें कि यह बेदत बन जाए, उस वक्त इस दिन की तयन को मना किया जाएगा। लेकिन अगर दिन के तयन को शरीयत का हुक्म न जाना जाए, न समझा जाए, और अपने शौक से ही अगर अपने मुर्दों की कब्रों पर जाएं और वहां इशारे सवाब करें तो उसमें कोई मुजाकरा नहीं है। ईद के दिन घरों में जाकर के लोगों को ताजियतें करना, ये यहां कश्मीर की एक बहुत बुरी रस्म है कि जिनका कोई शख्स वफात पा चुका हो, लोग ईद के दिन उनके घर जाकर उनकी ताजियत करते हैं। इसके माने हैं कि वो ईद के दिन ईद का दिन रहने नहीं देंगे, ईद के दिन को ताजियत के दिन बना देते हैं। और चूंकि माहौल बन चुका है, इसलिए वो लोग इंतजार में रहते हैं कि लोग आज हमारे यहां ताजियत करने के आएंगे, तो इसका मतलब यह कि अपनी ईद का दिन उन्होंने खराब कर दिया। याद रखना चाहिए कि इस्लाम ने सिर्फ 3 दिन की इजाजत दी है ताजियत करने की, वो इसीलिए कि क्योंकि ताजियत का सिलसिला अगर सारी उम्र चलता रहेगा तो मुर्दा वापस आने वाला नहीं है। दरअसल जब किसी की वफात हो जाए तो इस्लाम यह चाहता है कि जल्द से जल्द इस गम से लोगों को बाहर निकाला जाए, इसलिए ज्यादा दिनों तक ताजियत का सिलसिला चलना नहीं चाहिए। 3 दिन तक ताजियत करने की इजाजत दी गई, उसके बाद मना कर दिया गया। सिर्फ उस आदमी को इजाजत है 3 दिन के बाद ताजियत करने जाओ जिस आदमी को इल्म नहीं था या दूर था। अब ये जो ईद के दिन ताजियत करने के लिए यहां का मामूल है, ये सुधर जाना चाहिए और यह सिलसिला मौकूफ कर देना चाहिए। अगर मस्जिद नमाजों से भर जाए तो कितनी दूर तक हम इमाम साहब की इक्तदा कर सकते हैं? जवाब यह है कि इमाम की इक्तदा के लिए सफों का मुत्तसिल होना शर्त है, लाजिम है। ऐसा नहीं है कि हम इमाम की आवाज सुन रहे हो अपने घर में और अपने यहां अपने घरों में इमामों की इक्तदा करने लगे। आवाजों की बुनियाद पर इत्तिसाल नहीं होता, इत्तिसाल फिजिकली यानी जाहिरी तौर पर इत्तिसाल हो जाना चाहिए। सफों और सफों के बीच में जो फासले हैं, बस उतने फासलों के साथ इमाम के साथ जोड़ खा सकते हैं। इसलिए मौजूदा हालात में अगर लोग ये समझते हो कि माइक से इमाम के पीछे नमाज अदा करेंगे, वह नमाजें अदा नहीं होंगी। एक जगह जमा होना जरूरी है, दरमियान में फासले जरूर रखे जाएं, सफों के फासले बढ़ाए जाएं, नमाजी और नमाजी के दरमियान फासला रखा जाए तो नमाज दुरुस्त हो जाएगी। लेकिन अगर इमाम साहब मस्जिद में हों और वह माइक पर नमाज पढ़ाएं और लोग अपने घरों में माइक पर नमाज पढ़ना चाहेंगे तो नमाज अदा नहीं होगी। जनाब शब्बीर अहमद सोफी साहब सवाल करते हैं, नमाज में सजदे के हालत में सुभान रब्बी अला के अलावा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजीद कौन सी दुआएं सिखाई हैं, या इसके अलावा और कौन सी दुआएं पढ़ सकते हैं? जवाब यह है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम सुभान रब्बी अला के अलावा और मुतअद्दद दुआएं सजदे में पढ़ा करते थे। मसलन बुखारी शरीफ में हदीस में है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम सजदे में ये दुआ भी पढ़ते थे, सुभानक अल्लाहुम रब्बना व बिहम्दिक अल्लाहुम अग़फिरली, सुभानक अल्लाहुम रब्बना व बिहम्दिक अल्लाहुम अग़फिरली। या सजदे में आप दुआ करते थे, सुब्हुन कुद्दूसुन रब्बना व रब्बुल मलाइकति व रूह। या अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम सजदे में ये दुआ भी करते थे, अल्लाहुम बाइद बैनी व बैन खताया कमा बात बैन मशरिक़ वल मग़रिब। या अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम सजदे में ये दुआ भी करते थे, अल्लाहुम लका अस्लमतु व लका सजदतु सजद वजहा लिल्लज़ी खलकहु व शक्क समअहु व बसरहु बिहौलिहि व कुव्वति तबारकल्लाहु अहसनुल खालिकीन। मुतअद्दद दुआएं, ये सारी दुआएं नवाफिल में और सुन्नतों में की जा सकती हैं। फर्ज नमाज में तो बस सुभान रब्बियल आला ही की दुआ पर इक्तफा करना चाहिए, चाहे 3 मरतबा, चाहे 5 मरतबा, चाहे 7 मरतबा। इससे ज्यादा लंबी नमाज नहीं पढ़नी चाहिए जमात की नमाज, क्योंकि मुक्तदियों में बाद हजरात बूढ़े होते हैं, बीमार होते हैं और बाद हजरात को जल्द निकलने की मजबूरी होती है। तो फर्ज नमाजों में तो सुभान रब्बिल आला और सुभान रब्बिल अजीम पर इत्तिफाक किया जाए। नवाफिल और सुनन में ये सारी दुआएं याद की जा सकती हैं, पढ़ी जा सकती है। समीरुल्लाह साहब कोलगाम से सवाल करते हैं, अगर नमाज में इधर उधर के ख्याल आ जाए लेकिन बंदा बहुत ज्यादा कोशिश करता है कि ऐसे ख्याल ना आए तो फिर क्या नमाज होगी? जवाब यह है कि नमाज तो बहरहाल हकीकी नमाज वही है जो पूरे खुशू और खुजू के साथ अदा की जाए और कोशिश की जाए कि नमाज में पूरा ध्यान लगा रहे। लेकिन अगर खुदा न खास्ता नमाज में ध्यान नहीं रहता, फिर भी ये नमाज नमाज ही है, फिर भी ये नमाज अदा हो गई, हमारे जिम्मे जो जिम्मेदारी थी वो जिम्मेदारी हमने पूरी कर दी, हम कोशिश तो करेंगे कि अपना ध्यान नमाज की तरफ लगाएं। लेकिन इस कोशिश करने में अगर हम नाकाम हो जाते हैं तो ऐसा नहीं है कि नमाज अदा नहीं हुई, नहीं, नमाज अदा हो जाती है। फिकह की किताबों में और अहादीस में इसके मसाइल लिखे हुए हैं और सबूत में मौजूद है। बुखारी शरीफ में भी इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बाब कायम किया है यही समझाने के लिए कि अगर नमाज की तरफ ध्यान नहीं रहा तब भी वह नमाज अदा हो गई, और उसके कई अहादीस नकल फरमाई हैं।
खुलासा यह है, हमें कोशिश ये करनी है कि नमाज ध्यान के साथ पढ़ें, और ध्यान पैदा करने के लिए जो तदबीरें हैं वो तदबीरें इख्तियार की जाएं, मसलन क़िरात की जाए तजवीद के उसूलों के साथ, माना समझ करके तिलावत नमाज पढ़ी जाए, हर हर जुमले पर रुक करके रुका जाए। मसलन हम आमतौर पर पढ़ते हैं, हम आमतौर पर जब नमाज पढ़ते हैं तो ऐसे पढ़ते हैं, अल्लाह अकबर सुबहानकल्लाहुम्मा बिहमदिक व तबारक अस्मक व तआला जज्जलाला इलाहा गैरुका अव बिलाल मिन शैतान रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इसके मुकाबले में अगर हम ऐसे पढ़ेंगे अल्लाह अकबर सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहमदिक व तबारक अस्मक व तआला जद्दुक व ला इलाहा गैरुक أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إلى آخره। हम सूरत पढ़ते हैं मसलन इस तरह, إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا। इसके मुकाबले में अगर हम पढ़ेंगे إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا الله أكبر। इस तरह से जब नमाज पढ़ी जाएगी तो उम्मीद है कि इंशाअल्लाह खुशु नसीब होगा। और आखिरी चीज़ ये है कि दुआ भी करते रहना चाहिए, या अल्लाह जब आपने नमाज के लिए खड़ा कर दिया तो अब ऐसी नमाज अता कर दीजिए जो नमाज आपको पसंद आ जाए और वह खुशु वाली नमाज है। लेकिन बहरहाल इस सारी कोशिश के बाद अगर नमाज में ध्यान न रहे तब भी नमाज आपका आपकी सही है और दुरुस्त है। जनाब आदिल खान साहब सवाल करते हैं, क्या बीमारी में मरने वाला शहीद है? हमने सुना है कि अगर कोई बुखार से मर जाए तो उसे शहीद का सवाब मिलता है, तो क्या जो लोग कोरोना वायरस की वजह से मरते हैं क्या वो भी शहीदों के जुमरे में शुमार होंगे या नहीं? जवाबन अर्ज यह है कि अहादीस में कौन कौन सी बीमारी में मरने वालों को शहीद का दर्जा दिया जाएगा उसकी अहादीस में तफसील मौजूद है। मसलन एक हदीस में है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने ताऊन की बीमारी में मरने वालों को शहीद करार दिया, पेट की बीमारी में मरने वालों को शहीद करार दिया, डूब कर मरने वालों को शहीद करार दिया, जल कर मरने वालों को शहीद करार दिया, और काफिरों के जुल्म में मरने वाला तो शहीद है ही, इसमें तो कोई शकी नहीं है। ये जो बकिया हजरात हैं ये शहीद आखरत हैं, शहीद दुनिया नहीं, यानी आखरत में उनको शहादत का दर्जा मिलेगा, वो भी असल शहीद के मुकाबले बहुत नीचे दर्जे के साथ। कोरोना वायरस में मरने वाला शहीद है या नहीं इसका फैसला इंशाल्लाह आखरत में होगा। यहाँ तो अगर कोई आदमी कोरोना वायरस में वफात पा जाता है तो हमें उसके लिए वो तमाम जिम्मेदारियां पूरी करनी है जो आम बीमारों के साथ, जो आम उमूर है। चाहे ताऊन की बीमारी में अगर कोई मरता है तो उसका गुस्ल भी होगा, उसका कफन दफन भी होगा, और उसको ठीक आम मुर्दों की तरह से तदफीन की जाएगी। या इसी तरह से कोई खातून अगर वज़े हमल के दौरान वफात पा गई उसको शहादत का दर्जा है, लेकिन कफन दफन के मसाइल में वो आम मुर्दों की तरह है। इसी तरह से कोरोना वायरस में मरने वाला शहीद शख्स अगर आखिरत में अल्लाह ताला उसको शहादत का दर्जा देंगे तो अल्लाह के इख्तियार में है, मगर दुनिया में एतबार से तो हम उसको उन तमाम जिम्मेदारियों के साथ ही, उन तमाम उमूर और अहकाम के साथ ही रुख्सत करेंगे जो उमूर अल्लाह ने, जो उमूर हमारे दीन ने तय किए हैं। अगला सवाल है, मुख्तार आलम साहब बिमना से सवाल कर रहे हैं, जो लोग कोविड की वजह से अस्पतालों में कोविड मरीजों के साथ होते हैं उनको पीपीई किट लगी होती है जो कि अस्पताल वाले एक दिन में सिर्फ एक ही देते हैं, इनमें हाथ और चेहरा बिल्कुल बंद होते हैं और वो वजू करने की हालत में नहीं होते, तो वो कैसे वजू करें या कैसे नमाज अदा करें? इस सिलसिले में दरख्वास्त ये है कि ऐसे तमाम भाई जिनको ये किट इस्तेमाल करनी पड़ती है वह तमाम भाई नंबर एक वजू करके फिर वजू को बचा करके रखें ताकि बावजू होने की हालत में वो नमाज अदा कर सकें। इस वजू के बचाने के लिए उनको खाना पीना भी थोड़ा कम करना होगा ताकि उनको वजू बचा कर रखने में आसानी हो। मसलन अगर 10-11 बजे ये किट इस्तेमाल करते हैं और उसके बाद इस नियत के साथ कम से कम जोहर की नमाज और असर की नमाज में बावजू करके पढ़ूंगा और असर की नमाज तक अपना वजू बचाने में कामयाब हो जाए तो वह सबसे बेहतर तरीका यह है। लेकिन अगर खुदा न खास्ता वजू नहीं बचा पा रहे हैं
और वजू टूट रहा है, दरमियान में जरूरत पड़ रही है वॉशरूम जाने की, बैतुलखला जाने की, इसलिए उनका वजू बाकी नहीं रह पा रहा है, तो उसके बाद अब अगला सवाल यह है क्या वो तयम्मुम करके नमाज पढ़ सकते हैं या नहीं? तो जवाब है कि नहीं, तयम्मुम करके नमाज नहीं पढ़ सकेंगे, बल्कि उनको ये सारी किट खोलनी होगी और खोलने के बाद फिर बाकायदा वजू करना होगा, वजू करने के बाद फिर ये किट फिर दोबारा इस्तेमाल करनी होगी, तब वो नमाज अदा कर सकेंगे। और अगर ये ऐसा नहीं कर पाए तो फिर उनकी हालत क्या होगी, ये वजू भी नहीं कर पा रहे हैं, तयम्मुम भी नहीं कर पा रहे हैं। उसके बाद फिर जब ये पीपी किट खोल देंगे, उसके बाद उनको वजू करके नमाज अदा करनी होगी। ऐसा शख्स जो वजू भी ना कर सके और तयम्मुम भी ना कर सके, और उस वक्त मुमकिन भी नहीं है कि वो वजू कर पाए और तयम्मुम कर पाए, उसको इस्लाम में फाकिदुत तहुरैन कहते हैं। और फाकिदुत तहुरैन के लिए हुक्म यह है कि वो शख्स बाद में नमाज अदा करेगा, उस वक्त ज्यादा से ज्यादा वो इस्तेफार करें, उस वक्त ज्यादा से ज्यादा वो नमाजों की मुशाबत इख्तियार करें। बस मुशाबत इख्तियार करने के बाद ये यानी वो गया जाए नमाज में बैठ जाए, और जाए नमाज में बैठ करके जो कुछ नमाज में पढ़ा जाता है वो सारा पढ़े, और दिल में एहसास हो कि अगर मैं इस वक्त वजू करने की पोजीशन में होता, मैं तयम्मुम कर पाता तो मैं वजू तयम्मुम करके ठीक तरह से नमाज अदा करता, मगर मैं इस वक्त कर नहीं पा रहा हूँ, इस वजह से अब मेरे लिए आखिरी दर्जे का अमल जो है वो ये है कि मैं नमाज की शबी इख्तियार करूँ, नमाजी की शबी इख्तियार करूँ, वो तमाम कलिमात जो नमाज में पढ़ाए जाते हैं वो बैठ कर अल्लाह के सामने पढ़ूंगा, और ताकि मैं नमाज छोड़ने वालों में शामिल ना हो जाऊं। और उसके बाद फिर जब वो ये किट खोल देगा तो उस वक्त नमाज अदा करेंगे। शबीर अहमद साहब डोडा सवाल करते हैं कि अगर मस्जिद के इमाम रोजा नहीं रखता और फिर वह तरावी भी पढ़ाता है, क्या वह नमाज तरावी पढ़ा सकता है या नहीं? जवाबन अर्ज ये है कि ऐसा शख्स जो रोजा नहीं रखता, अगर वाकईतन किसी उज्र की बिना पर वो रोजा नहीं रखता, तो जाहिर है उसकी नमाज, इसकी इमामत भी दुरुस्त है, उसका तरावी पढ़ाना भी सही है, उसमें कोई मजाका नहीं। लेकिन अगर वो बिला उज्र के रोजे छोड़ रहा है और हमारी तिलावत, हमको तिलावत कर रहा है, तो ये एक ऐसा शख्स है जो फासिक है, क्योंकि खुद उसने रोजा छोड़ा है और बिला उज्र के छोड़ा है, और बिला उज्र के फर्ज छोड़ने वाला शख्स फासिक है। इसके पीछे नमाज पढ़ने से नमाज अदा तो हो जाती है, मगर ऐसे शख्स को इमाम बनाना सही नहीं है। बहरहाल ये देखा जाए कि ये शख्स रोजा क्यों नहीं रखता है, अगर वाकईतन कोई उज्र है तो फिर उसके पीछे नमाज पढ़ने में कोई मजाका नहीं, और अगर बिला उज्र के अमदन रोजा छोड़ रहा है तो ऐसे शख्स को हरगिज इमाम नहीं बनाना चाहिए। अलबत्ता उसके पीछे जो नमाजें पढ़ी गई वह नमाजें अदा हो गई, और उन नमाजों को अदा नहीं करना है, क्योंकि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया सल्लु खल्फकुल्ली बर्रिन व फाजिरिन, हर नेक और गुनाहगार के पीछे नमाज तुम पढ़ लेना, यानी नमाज अदा हो जाएगी। मगर जब हम इमाम का इंतखाब करेंगे तो बेहतर से बेहतर का इंतखाब करेंगे, और जो शख्स जानबूझ कर रोजा छोड़ रहा हो वो बेहतर इंसान नहीं है। मोहम्मद अजमल साहब, अच्छा ये मोहम्मद अजमल साहब बानिहाल से सवाल करते हैं, इफ्तार के बाद इफ्तार और मगरिब की अजान के दरमियान कितने वक्त का वक्फा रख सकते हैं? बराए करम फिक्र हनफी के मोतबर किताब के हवाले के साथ। इसका ताल्लुक फिक्र हनफी के साथ नहीं है, इसका ताल्लुक तमाम फुकहा के साथ है, सारी शरिया के साथ है, और वो ये है कि नमाज मगरिब के कितनी देर के बाद जमात खड़ी की जाए। जवाब यह है कि इफ्तार के वक्त में एट ए टाइम दो काम करने हैं, एक तरफ से लोगों को इफ्तार करना है, दूसरी तरफ से मगरिब की अजान पढ़ी जाएगी। मगरिब की अजान का वक्त ठीक वही है जो इफ्तार का वक्त है। अब जब लोग इफ्तार कर रहे हों तो 5-10 मिनट तक लोगों को वक्फा दिया जाए, ताकि वो इत्मीनान के साथ इफ्तार करके फिर जमात में शामिल हो सकें। अगर किसी मस्जिद वाले ये तय कर लेते हैं कि हम अजान के मुत्तसिलन बाद, इधर से अजान हो गई, इधर से हमने इफ्तार किया, अजान के खत्म होने तक हम अपने इफ्तार से फारिग हो गए, और अजान के खत्म होते ही जमात खड़ी कर दें, इसकी भी इजाजत है। और अगर किसी मस्जिद वाले चाहते हैं कि नहीं, हम इत्मीनान के साथ इफ्तार करेंगे, लिहाजा दस्तरखान मस्जिद में बिछाया गया और वहां अजान भी हो गई, अजान होने के बाद फिर दस्तरखान पर लोगों ने अच्छी तरह से खाया पिया, खजूरें पानी और दूसरी चीजें फल जो कुछ भी होगा, और 10 मिनट के बाद जमात खड़ी की जाए, उसमें भी कोई मजाका नहीं है। दोनों हरमों के अंदर जब मामूल का रमजान हुआ करता था, लाखों इंसान मक्का मुकर्रमा में और लाखों इंसान मदीना तैयबा मस्जिद नबी में इफ्तार करते थे दस्तरखान, और 10 मिनट के बाद फिर जमात खड़ी होती थी, यानी इकामत शुरू होती थी। हमने भी अपने बेशुमार दोस्तों को ये उनसे ये सुना कि इस तरह हुआ है, और हमको भी ये इसका तजर्बा हुआ कि मक्का मुकर्रमा में और मदीना तैयबा में दस्तरखान अजान होने के बाद, अजान होने से पहले दस्तरखान लगेगा और उसके बाद फिर अजान होगी, दरअसल लोग इफ्तार शुरू करेंगे, और अजान के 10 मिनट के बाद इकामत शुरू होती थी। हमने अच्छी तरह से घड़ी खोल करके देखा कि 10 मिनट के बाद जमात इकामत हो जाती थी। जाहिर है 10 मिनट तक लोग इतना खाते थे कि शाम के खाने की हाजत नहीं। लिहाजा मगरिब की अजान
के बाद इफ्तार करने का लोगों को मौका देना चाहिए, ताकि लोग अपने घरों में अगर इफ्तार करके मस्जिद में आना चाहें तो इत्मीनान के साथ मस्जिद से मस्जिद में वो जमात के साथ शामिल हो सके। जो लोग ये कहते हैं मगरिब का वक्त नाजुक है, ये नाजुक क्या नाजुक है? मगरिब की नमाज का वक्त ग़ुरूब आफ्ताब से शुरू होता है और इशा की नमाज का वक्त रहता है, यह सारा नमाज मगरिब का वक्त है। इसमें नाजुक गैर नाजुक का कहीं कोई मसला नहीं है। इस पूरे वक्त में जब भी मगरिब की नमाज पढ़ी जाएगी वो नमाज अदा हो जाएगी। इसलिए ये घबराना नहीं है कि साहब अगर एक चंद सेकंड की देर हो गई तो नाजुक हो तो टूट जाएगा। यह नमाज कोई नाजुक वक्त, कोई नाजुक चीज नहीं है जो टूट जाएगी। दरअसल ये है कि आम हालात में बाकी नमाजों के अंदर जब हम अजान पढ़ते हैं, अजान के काफी देर के बाद जमात खड़ी करते हैं, मसलन फजर की अजान के बाद पौन घंटे के बाद जमात खड़ी करते हैं, कोई मुश्किल नहीं। बाकी नमाजों में जोहर में असर में इशा में अजान के बाद 15 मिनट बाद जमात खड़ी की जाती है। इसके मुकाबले मगरिब की नमाज का हुक्म यह है कि अजान के मुतसरन बाद जमात खड़ी की जाए। रमजान में इफ्तार की वजह से 5-7 मिनट 10 मिनट तक का इंतजार किया जाए, उसमें कोई हर्ज नहीं है। इफरात और तफरीत से बचना चाहिए। मोहम्मद वसीम कंगन गांधरबल से सवाल करते हैं कि अदब के लिहाज से हम अपने से बड़े को लफ्ज तू नहीं कहते, लेकिन जो पूरी कायनात का मालिक है यानी अल्लाह, उसको हम कैसे तू कह सकते हैं? मसलन तू मेरा मालिक है, तू मेरा आका है, तू मेरा सब कुछ है वगैरह, बराए करम वजाहत फरमाएं। जवाबन अर्ज यह है कि अल्लाह जल्ला शानहु ने अपनी जात के लिए कुरान करीम ने जमा का लफ्ज भी इस्तेमाल फरमाया है और वाहिद का लफ्ज भी इस्तेमाल फरमाया। मसलन कुरान करीम में इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा, हमने ये कुरान नाजिल किया। सूरतुन अंजलनाहा, हमने इस कुरान को नाजिल किया। ये बिल्कुल शाहाना अंदाज से अल्लाह ताला शानो अपनी अजमत और किबराई के साथ जमा का लफ्ज अपनी जात के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं और अपने लिए वाहिद का लफ्ज भी इस्तेमाल किया कुरान करीम ने, इन्नी अनल्लाह, मैं ही तुम्हारा रब हूं। अब जब अल्लाह ताला शानो ने अपने लिए मुफरद का सीगा भी इस्तेमाल किया, जमा का सीगा इस्तेमाल किया, तो वह इस मतलब दोनों सूरतें उनको गुंजाइश है। जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दुआओं में जमा का लफ्ज भी इस्तेमाल किया और वाहिद का लफ्ज इस्तेमाल किया। मसलन हम कहते हैं रब्बना, ए हम सब के रब, ज़लमना अनफसना, हमने जुल्म किया, लेकिन दूसरी जगह आपने अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ्सी, या अल्लाह मैंने अपने ऊपर जुल्म किया, वाहिद का सीगा अपने लिए इस्तेमाल किया। वला यग़फिरु ज़ुनूबा इल्ला अंता, और नहीं माफ करते हैं गुनाहों को मगर आप, और यहां अंता तू का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है। तो वह अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने भी अल्लाह की जात के लिए वाहिद का लफ्ज इस्तेमाल किया, जमा का लफ्ज भी इस्तेमाल किया। इसलिए जब हम अल्लाह की जात के लिए तू और तेरा का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं तो वह असल में अल्लाह की तौहीद की बिना पर, अल्लाह की तौहीद तवाहुद की बिना पर हम वाहिद का सीगा इस्तेमाल कर लेते हैं, बेअदबी की वजह से नहीं। और जब हम अजमत का ख्याल से जमा का लफ्ज इस्तेमाल करना चाहें तो कर सकते हैं। लिहाजा अगर हम दुआ करते हुए कहेंगे या अल्लाह आप हमारे रब हैं, आपने हमको सब कुछ अता फरमाया, या अल्लाह हम गुनहगार, आप हमारे गुनाहों को माफ फरमा दें, ये भी सही है। और अगर हम यूं कहेंगे या अल्लाह तू हमारा रब है, तूने हमें सब कुछ अता फरमाया, हम तेरे गुनहगार बंदे हैं, हम आपसे माफी चाहते हैं, तू हमें माफ कर दे, ये भी दुरुस्त है। जब हम तू और तेरा का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं तो वहां बेअदबी नहीं है बल्कि तौहीद, एक अल्लाह, इतना एक अल्लाह कि उसके लिए हम जमा का लफ्ज इस्तेमाल नहीं करेंगे जिसमें तअद्दुद और तनव्वु का शायबा भी नहीं है। इसलिए दोनों सूरतें दुरुस्त हैं और हमारे पूरे इस्लामी लिटरेचर में हमेशा से ये दोनों तरह के अल्फाज इस्तेमाल होते आ रहे हैं। जाहिर है आज अगर कोई इंसान कहता है अल्लाह के लिए तू इस्तेमाल करना बेअदबी है, तो वो जो हजारों किताबें और हजारों अजीम तरीन शख्सियात जिनको अल्लाह की मारिफत का ऊंचा मकाम हासिल था, वह जब अल्लाह की जात के लिए तू और तेरा का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं तो जाहिर है हम ये नहीं कह सकते उन सब ने गलत किया है। फल खुलासा ये कि अल्लाह की जात के लिए आप का लफ्ज इस्तेमाल करना अजमत की अलामत, ये भी दुरुस्त, और अल्लाह की जात के लिए तू और तेरा का लफ्ज इस्तेमाल करना अल्लाह की तौहीद के मुक्तज़ा के बिना पर है, ये भी दुरुस्त है। मुदस्सिर गांधरबल से मेरा सवाल यह है कि मैं रमज़ान के 10 दिन रोज़ा नहीं रख पाया क्योंकि मैं सख्त बीमार था, क्या मुझे अगले महीने में 10 दिन मुसलसल रोजे रखने या कभी कभार? जवाब यह है कि हाँ, ये रोजे जो छूट गए हैं जब इनकी कजा रखी जाए तो मुसलसल ये रोजा रखना लाजिम नहीं है, बीच में वक्फा भी कर सकते हैं, वक्फे वक्फे के साथ ये रोजे रखे जा सकते हैं। इसी तरह से अगला सवाल यह, शवाल के रोजों में भी इनकी नियत कर सकते हैं या नहीं? जवाब है कि हाँ, शवाल के रोजों में भी इनकी नियत कर सकते हैं। इस्लाम में कुछ जगहों पर तदाखुल नियत की इजाजत है, यानी एक अमल किया जाए और दो नियतें की जाए, इजाजत है। इसलिए अगर कजा की भी नियत कर लें और रमजान के 6 शवाल के 6 रोजों की नियत कर लें, उम्मीद है कि दोनों सवाब मिल जाएंगे, लेकिन ज्यादा अफजल यह है कि रमजान के रोजे अलग रखे जाएं और शवाल के रोजे अगर अलग रखे जाएं, और वक्फे वक्फे के साथ रोजे रखना बिल्कुल दुरुस्त है।
खान में खून निकलने से रोजे का क्या हुक्म है? जवाब यह है कि कान से अगर खून बाहर आ जाए उससे रोजा नहीं टूटता, खून बाहर आए जिस्म के किसी भी हिस्से से उसे रोजे का कोई फर्क नहीं पड़ता है। अगर कुनूत नाजल रुकू से पहले पढ़ ली तो क्या नमाज का हुक्म क्या है? जवाब है कि कुनूत नाजला रुकू से पहले पढ़ा जाए या रुकू से बाद पढ़ा जाए इससे भी नमाज में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, नमाज बिल्कुल दुरुस्त है। मोहम्मद अफजल साहब रफियाबाद से सवाल करते हैं, क्या नाबालिग लड़का एतकाफ कर सकता है या नहीं? इसी तरह से क्या नाबालिग लड़की घर में एतकाफ कर सकती है या नहीं? जवाब इसका यह है कि नाबालिग बच्चा लड़का हो या लड़की, उनका एतकाफ करना सिर्फ शौक है, असल इबादत नहीं है, क्योंकि इबादत उस पर लाजिमी अभी नहीं हुई है। असल जरूरत जो है वो तो बालिग होने के बाद है। नाबालिगी की हालत में अगर वो एतकाफ में बैठ जाता है तो ये सिर्फ बच्चे का तिफाना शौक है जो पूरा होगा और जो पूरा कर रहा है, वरना और उसकी इबादत जो कुछ वो करेगा उसका सवाब उसके वालदेन को मिलेगा। हम उसको मना तो नहीं कर सकते, नाजायज नहीं कह सकते हैं, शौक की बुनियाद पर वो करना चाहे तो कर सकता है। बच्ची करना चाहे अपने घर के एतकाफ तो सुध, और छोटा बच्चा मस्जिद में एतकाफ करना चाहे तो कर सकता है, लेकिन असल एतकाफ जो है वो बालिग मर्दों का है। ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे कि जो शरीयत के अहकाम हैं वो असल में बालिगों के लिए हैं, नाबालिग जो कुछ भी करते हैं ये उनका शौक और तरबियत है और उसमें उनकी हौसला अफजाई करनी चाहिए, न कि हौसला छिटनी। क्या मोतकिफ की वजह से पहली सब को छोड़ करके इमाम साहब बाद वाली सब में खड़े हो सकते हैं? जवाब है कि इसमें कोई मुजाहिदा नहीं है। अगर पहली सफों में मोतकिफ के लिए हुजरा बनाया गया है, मोतकफ खड़ा किया गया है, उसके अगर बाद वाली सफों में जमात खड़ी की जाए तो उसमें कोई हर्ज नहीं है। मलिक सलमान साहब सवाल करते हैं श्रीनगर से, जो लोग इस वक्त कोरोना की वजह से क्वारंटाइन में हैं वो ईद के नमाज के लिए घरों से बाहर नहीं आ सकते, उनके लिए क्या हुक्म है? क्या उनको नमाज ईद के बदले में इशरा के चार्ज घर में पढ़नी चाहिए? जवाब यह है कि जाहिर है इसके अलावा उनके पास और कोई हल है ही नहीं। असल चीज तो है कि वो ईद की नमाज पढ़ने के लिए आ जाते हैं, लेकिन अगर वो ईद की नमाज पढ़ने के लिए नहीं आ सकेंगे तो अपने घरों के अंदर नमाज ईद जब हो जाए उसके बाद फिर अपने घरों के अंदर वो इशराक भी पढ़ें, चार्ज भी पढ़ें, और साथ में अल्लाह से जितनी दुआएं कर सकते हो दुआएं करें अपने लिए और सारी उम्मत के लिए। उस वक्त उनका दिल टूटा हुआ होगा कि अगर हम नॉर्मल हालत में होते, सेहत और तंदुरुस्ती की हालत में होते और माहौल के अंदर ये कोरोना का खौफ ना होता तो ईदगाह में जाकर के कितने शौक और जज्बे के साथ हम नमाज अदा करते और रास्ते में फरिश्तों की मुबारकबाद लेते, क्योंकि जब मुसलमान ईद की नमाज पढ़ने के लिए आते हैं तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम फरिश्तों की बड़ी जमात के साथ उतरते हैं और चौराहों पर खड़े होकर के ईमान वाले रोजेदारों को मुबारकबाद देते हैं। ये सामान नूरानी और रूहानी कैफियत जो है उनसे महरूम है, तो टूटे हुए दिल के साथ जब अपने घर में नमाज पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह अल्लाह जल्ला शानहु उनके टूटे हुए दिल की हुई दुआओं को जरूर कबूल फरमाएंगे। जनाब खुर्शीद अहमद साहब सवाल करते हैं, कुछ लोग दो ईदों के दौरान निकाह करने को मनहूस समझते हैं, इस बारे में थोड़ी सी वजाहत फरमाएं। जवाब में अर्ज यह है कि दोनों ईदों के दरमियान निकाह को मनहूस समझना तवाहुम परस्ती है, गैर इस्लामी सोच है और यकीनन सख्त तरीन गलत गुमान है, सख्त तरीन गलत गुमान है, इसकी कोई हकीकत नहीं है। और ये सिर्फ यहां कश्मीर के कुछ इलाकों में है कि दो ईदों के दौरान निकाह करना गलत है। हदीस में तो हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा, तिर्मिज़ी शरीफ में हदीस है, हजरत आयशा बयान फरमाती हैं, जब मैं ये सुनती हूं कि किसी का निकाह रमजान में हुआ तो मुझे बड़ी खुशी होती है, इसलिए कि मेरा निकाह भी अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के साथ शवाल के महीने में हुआ। आयशा फरमाती हैं, जब मैं ये सुनती हूं कि किसी का निकाह शवाल के महीने में हुआ तो मुझे बड़ी खुशी होती है, इसलिए कि मेरा निकाह अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के साथ शवाल के महीने में हुआ, और शवाल का महीना दोनों दिनों के बीच में है। इसलिए ये तवहम परस्ती जहन से निकाल देनी चाहिए, और जो लोग जुबान से जुमले निकालते हैं उनकी इसलाह की जानी चाहिए, इसकी कोई हकीकत नहीं है। दिन को मनहूस समझना, वक्त को मनहूस समझना, जगह को मनहूस समझना गैर इस्लामी तसव्वुरात हैं। ला अदवा वला तियरत के हदीस में अल्लाह के नबी अकरम यही फरमाना चाहते हैं कि वक्तों की तरफ नहूसत को मनसूब करना, टाइमों की तरफ मनसूब करना, दिनों की तरफ मनसूब करना सरासर गैर इस्लामी चीज है। शबीर अहमद वानी साहब, क्या मौजूदा हालात वबाई हालात में ईद की नमाज प्ले ग्राउंड में अदा कर सकते हैं? जवाब है बिल्कुल अदा कर सकते हैं। ईद की नमाज तो दर हकीकत खुले मैदान में ही पढ़ने की चीज है। ये तो हमारे यहाँ मस्जिदों में नमाज ईद पढ़ी जा रही है, ये दरअसल यहाँ के मुश्किल हालात की बिना पर यह राइज हो गया है, कुछ मौसमी परेशानियां, कुछ दूसरी परेशानियां, इस वजह से मस्जिदों में, वरना ईद की नमाज असल में मस्जिद में नहीं है। ईद की नमाज सारी दुनिया में खुले मैदानों के अंदर पढ़ी जाती है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने अपने जमाने में ईद की नमाज कभी भी मस्जिद में नहीं पढ़ी, हमेशा खुले मैदान के अंदर पढ़ी। सहाबा किराम के जमाने में ईद की नमाज हमेशा ईदगाहों में पढ़ी गई। आज भी मुस्लिम दुनिया में जहां भी ईद की नमाजें पढ़ी जाती हैं खुले मैदान के अंदर, ईदगाहों के अंदर पढ़ी जाती हैं।
और अगर कहीं मस्जिद में तो मस्जिद के सहनों में, न कि मस्जिद के अंदर। ये तो यहाँ के मौसमी हालात और दूसरी परेशानियों की वजह से, और आज अब इस बीमारी की वजह से मस्जिदों में पढ़ने की मजबूरी है, वरना असल चीज़ जो है वो खुले मैदान के अंदर ईद की नमाज पढ़ी जाए, लिहाजा अगर प्ले ग्राउंडों के अंदर ईद की नमाज अदा की जाए तो ज्यादा अफजल ज्यादा बेहतर है। सवाल यह क्या मौजूदा हालात में ईद और जुमे की नमाज ऐसी मस्जिद में पढ़ना दुरुस्त है जहां जुमा न होता हो? जवाब यह है कि जिस कस्बे जिस गांव में पहले से नमाज ईद और नमाज जुमा पढ़ा जा रहा है वहां नमाज ईद और नमाज जुमा पढ़ा जाए। अलबत्ता एक जगह अगर पढ़ने में मुश्किलात हैं, रुकावटें हैं, मना किया जा रहा है, सेहत का मसला है, तो छोटी छोटी जमातों करके छोटी छोटी जमात करके अलग अलग ईद की नमाजें पढ़ी जाए, चाहे एक ही जगह पढ़ लें और चाहे अलग अलग मस्जिदों में पढ़ लें। जहां पहले से नमाज जुमा और नमाज ईद पहले से पढ़ी जा रही है वहां आज नमाज ईद और नमाज जुमा एक ही जगह अलग अलग जमातों के साथ पढ़ें, आध पौन घंटे के वक्फों के साथ। मसलन ईदगाह में अगर जमातें की मुतअद्दद जमातें की जाएं और ईदगाह के मुंतजिमीन का इंतजामिया कमेटियों के लोग अगर टाइमिंग करें और बहुत जिम्मेदारी के साथ वो टाइमिंग तय करें कि ईदगाह के अंदर एक नमाज होगी मसलन 6:30 बजे, दूसरी जमात होगी जब वो वापस आ चुके होंगे 7 बजे, तीसरी जमात होगी मसलन 8 बजे, चौथी जमात होगी 8:30 बजे, वक्फों वक्फों के साथ ईद की नमाज अगर पढ़ी जाए कोई मजायका नहीं है। इसी तरह से अगर एक ही जगह नहीं अलग अलग जगहों में नमाज ईद पढ़ी जाए कोई मजायका नहीं अदा कर सकते, लेकिन जिन जगहों पर पहले से ही ना जुमा है ना ईद है उन जगहों पर जुमा नहीं पढ़ना है, ईद की नमाज भी उन पर लाजिम नहीं है। इसी तरह से बड़ा अहम सवाल किया जा रहा है, क्या मौजूदा हालात में एक इमाम दो जगहों पर खुतबा ईद और खुतबा जुमा दे सकता है? जवाब है बिल्कुल नहीं। जब मुतअद्दद जगह पर ईदें पढ़ी जाएंगी तो हर जगह इमाम अलग होगा, हर जगह का खुतबा अलग पढ़ा जाएगा, और इतना इंतजाम क्या मुसलमान इतने पसमानदा हो गए कि उनको एक ही इमाम मिल रहा है दूसरा इमाम ही नहीं मिल रहा है? क्या हम इल्मी तौर पर इतने पीछे जा चुके हैं? क्या बेचारा एक ही इमाम था, इसके अलावा दूसरा हमारे पास इमाम ही नहीं है खालिस मुस्लिम बस्तियों के अंदर? ये तो अलमिया है। इसलिए पहले से इंतजाम किया जाए और जो लोग खुतबा नहीं पढ़ सकते वो तैयारी करें, और गांवों के लोग कस्बों के लोग नमाज पढ़ाने वाले मुंतजमीन जो इंतजामिया वाले हैं, इंतजामिया वालों की जिम्मेदारी है कि इस वक्त वो पूरे मुतहर्रिक होकर के जिम्मेदारी के साथ नमाजों के अदायगी का अहतमाम कराएं और इमाम का इंतजाम करें, फलां इमाम साहब जो हैं फलां टाइम पर फलां जगह पर नमाज ईद पढ़ाएंगे, और वो इमाम साहब तैयारी करें और खुतबा तैयार करें और खुतबे से पहले बयान तैयार करें। इस तरह से किया जाना चाहिए, बेदिली के साथ और टेम्परेरी तौर पर और सर से उतारने के अंदाज जो है ये बदल जाना चाहिए, पसमुर्दगी खत्म कर दी जाए और शौक और जज्बे के साथ जिम्मेदार बन करके मीटिंग करके फिर नमाजों का एहतमाम कराया जाए। हम नमाजें बिल्कुल तर्क कर दें ये भी मुमकिन नहीं, एक ही जगह जमा होकर के नमाजें पढ़ें कानूनी तौर पर भी इंतजामिया की तरफ से भी और तिब्बी एतबार से भी ये खतरात हैं। इसलिए दरमियान का रास्ता ये है कि छोटी छोटी जमातें की जाएं, अलग अलग की जाएं, एक ही जगह पर की जाएं तो मुतअद्दद जमातें की जाएं, बीच में वक्फे रखे जाएं ताकि सेहत के मसाइल भी पैदा ना हो और इंतजामिया की तरफ से जो कहा जा रहा है उसकी खिलाफ वर्जी भी ना हो, ये किया जाना जरूरी है। और इसके अलावा दूसरी कोई तजवीज नहीं दी जा सकती, ऑप्शन हमारे सामने यही तीन है। पहला वाला ऑप्शन नमाजें तर्क कर दी जाएं, ये ऑप्शन ईमान वालों के लिए नहीं है। दूसरा यह है कि हम एक ही जगह जैसे मामूल की ईद की नमाजें पढ़ते थे उसी तरह से पढ़ें, वो खतरात का की वजह से वो तरीका इख्तियार करना सही नहीं, दरमियान वाला रास्ता यही है जो मैंने अर्ज किया। अल्लाह करे हमारे मस्जिदों के नमाजियों के इंतजाम करने वाले लोग मुतहर्रिक हो जाएं और उनके समय में आ जाए और शौक और फिक्र बेहतर तौर पर सारे लोगों की नमाजें अच्छी तरह से अदा करा सकते हैं और उसमें ना इंतजामी तौर पर कोई मुश्किल आएगी और ना सेहत के हवाले से कोई मुश्किल खड़ी होंगी। मौलाना पीर लतीफ कुरैशी साहब सवाल करते हैं, क्या नमाज ईद में घर में होगी या नहीं? जवाब यही कि नहीं, नमाज ईद खुले मैदान में होती है, घरों में नमाज ईद नहीं, नमाज ईद तो मैदान में ही होगी। लेकिन अगर ईद की नमाज के लिए हम बाहर नहीं आ सके और घर में रहे और नहीं जा सके और ईद की नमाज हो गई तो घर में तो अब आखिर में सिर्फ चाश्त और इशराक के अवकात में ही कुछ नमाजें पढ़ी जाएं, बस यही आखिरी हल है। क्या मास्क पहनकर नमाज पढ़ना जायज है? जवाब है बिल्कुल जायज है, मास्क पहनकर नमाज पढ़ने में कोई मजायका नहीं। ये ऐसे है जैसे हम खुद पहन करके नमाज पढ़ते हैं, उस वक्त हमारे पांव जमीन पर होते हैं मगर जमीन को टच नहीं करते, इसी तरह से जब हम मास्क पहनकर नमाज पढ़ेंगे तो उस वक्त हमारा सर और हमारा पेशानी और हमारी नाक जमीन पर होगी। अलबत्त नाक के ऊपर मास्क का एक पोर्शन होगा, उसकी वजह से ये नहीं कहा जाएगा कि नमाज अदा नहीं हुई। क्या अगर किसी बंदे ने मस्जिद में कुछ चीजें दी हैं जैसे लोहा या पेड़ या जमीन मस्जिद के नाम दिया,
दो या तीन साल के बाद वो बोला कि मैंने दिया, इस बंदे का क्या हुक्म है? जवाब यह है कि उसने मजीद के लिए कोई चीज दी। अब अगर वो शख्स खुद ही नाम आवरी के लिए, एहसान जतलाने के लिए अगर ये बोल रहा है तो उस बेचारे ने अपना सवाब खत्म कर दिया। जाहिर है वो चीज तो वापस ले नहीं सकता। वो मसलन एक शख्स ने मस्जिद के लिए घड़ी दी और उसके बाद फिर फख्र जतलाते हुए कहता है मैंने मस्जिद के लिए घड़ी दी है, तो उसने अपने सवाब को जाया कर दिया। या युल्लदीन आमनु ला तुब्तिलु सदकातकुम बिल मन वल अज़ा, ऐ ईमान वालों जो तुमने अल्लाह के रास्ते में दिया एहसान जतला कर उसको बदबार मत करो। तो इससे तौबा करनी चाहिए, दे करके फिर जुबान पर भी नहीं लाना चाहिए कि मैंने ये काम किया है, तभी सदका सदका रहेगा, तभी उसका सवाब चालू बाकी रहेगा। क्या एतकाफ का वक्त ईद की नमाज के बाद मुकम्मल होता है या शवाल की पहली तारीख यानी ईद के दिन? जवाब यह है कि एतकाफ का वक्त खत्म हो जाता है शाम को गुरुब आफ्ताब पर। जब शाम को गुरुब आफ्ताब के बाद ऐलान हो गया कि रमजान खत्म, ईद के चांद नजर आ गया, तो एतकाफ भी खत्म हो गया। अब ये शख्स अगर घर जाए, घर जा करके रात अपने घर में गुजारे, उसकी भी इजाजत है। और अगर ये रात वो मस्जिद में गुजारना चाहे, इसलिए कि ये लैलतुल जाइजा है, इनाम वाली रात है, और इस रात में वो मस्जिद में इबादत में गुजारेगा तो बहुत अच्छा है, फजर की नमाज के बाद भी घर जा सकता है, और ईद की नमाज के बाद जाना चाहे तो उसकी भी इजाजत है। लेकिन ये कि बाज़ इलाकों में एतकाफ वाले शख्स को बाकायदा सजा वजा करके, उसको पगड़ियां बांध करके, उसको दुस्से पहना करके, फिर हारें हार डाल करके जो घरों का पहुंचाया जाता है, यह सिलसिला सही नहीं है और इसकी इस्लाह की जानी चाहिए। औलूसा बांडीपुर से जमीर सलेमानी साहब सवाल करते हैं, आजकल किसी खास दिन की वजह से सहरी के बाद मसाजिद के लाउडस्पीकर पर नात खानी होती है और लोग मोबाइल के जरिए भी नात सुनते सुनाते हैं, जब इनसे इस अमल के हवाले से तलब किया जाता जवाब मिलता है कि हमारी मस्जिद में है, आप अपनी मस्जिद का ख्याल करो, इस बारे में शरीयत का क्या हुक्म है? जवाब यह है कि मस्जिदों में यह नात खानी करने का सिलसिला जो है, ये एक एतबार से तो अच्छा लगता है लेकिन एक एतबार से सही नहीं, और वो इसलिए कि नात खानी क्यों की जा रही है, मकसद उसका क्या है? अगर मकसद है लोग हमारी नातें सुने, तो जाहिर है कुछ लोग उस वक्त तहज्जुद पढ़ रहे होंगे, कुछ लोग सहरी खा रहे होंगे, तो आपकी नात वो कहां सुनेंगे? और अगर मकसद है आपका लोग अगर मकसद है लोगों को जगाना, तो उसके लिए नात पढ़ने की जरूरत नहीं है, उसको तो उसके लिए तो अजान पढ़ी जाए या मस्जिद में एक दफा दो दफा ऐलान कर दिया जाए और काफी है। नात पढ़ने वाला नात पढ़ने के बजाय अगर अपनी नवाफिल उस वक्त पढ़ता, तहज्जुद की नमाज पढ़ता और दुआएं करता, तो इबादत का अमल बन जाता। लेकिन ये जो नातें पढ़ने का सिलसिला मस्जिदों में चलता रहता और बाद जगह आधे आधे घंटे तक लोग उससे तंग भी आ जाते हैं, ये सिलसिला काबिल इस्लाह है। अब जब किसी वाले मस्जिद वाले से कहा जाता है आप अपनी मस्जिद की नात बंद कर दें, तो जवाब में कहते हैं आप अपनी मस्जिद का देखो हमारा नहीं, तो ये सिलसिला सही नहीं है। फयाज नाइक साहब कहते हैं, क्या मोतकिफ कपड़े तब्दील कर सकता है, इस तरह वो गर्मी की वजह से गुसल कर सकता है या नहीं? जवाब यह है कि मोतकिफ अपने एतकाफ के दौरान कपड़े यकीनन तब्दील कर सकता है, गर्मी की वजह से गुसल करने का मसला जो है वो इत्मीनान बख्श नहीं है। ऐसा हो सकता है कि वो गर्मी की वजह से गुसल करने लग जाए तो एतकाफ टूट जाए, इसलिए गुसल करने से तो एहतियात बरतनी चाहिए, एहतियात बरतनी चाहिए। अलबत्ता अगर गुसल फर्ज हो जाए, लाजिम हो जाए, तो वो गुसल कर सकता है, कपड़े मस्जिद के अंदर तब्दील करने में कोई मुजायका नहीं है। क्या मोतकिब के अलावा अवाम भी मस्जिद में इफ्तार कर सकते हैं? जवाब है यकीनन कर सकते हैं, हरमैन शरीफैन में भी और दुनिया के तमाम मुस्लिम इलाकों में, तमाम मुस्लिम इलाकों में, मुस्लिम मुल्कों में मस्जिदों के अंदर बड़े एहतबाब के साथ इफ्तार किया जाता है, दस्तरखान बिछा करके इफ्तार किया जाता है, उसमें कोई मुजायका नहीं। अलबत्ता मस्जिद में इफ्तार करने में मस्जिद की सफाई का एहतमाम ख्याल रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ऐसा ना हो कि हम बेएहतियाती की वजह से खजूर की गुठलियाँ एक तरफ फेंक लें और खाने पीने की चीज़ें दूसरी तरफ, और चंद दिनों में फिर वहाँ मस्जिद के अंदर चींटियाँ जमा हो जाएंगी और फिर नमाज पढ़ना मुश्किल होगा। मस्जिदों में मोतकिफ के अलावा दूसरे लोग इफ्तार कर सकते हैं, सफाई का एहतमाम रखना ज़रूरी है। मसीहुल्लाह डार साहब सोपुर से सवाल करते हैं, एक यतीम बच्चा मदरसे के तालिबे इल्म है, लोग उसके नाम पर जकात देते हैं, दूसरा लड़का उसकी जकात में शामिल होता है यानी कि खाता है, उसके माल को तमलीक किया जाता है, क्या यतीम को जो माल दिया गया उसको मालूम नहीं कि तमलीक क्या है, नहीं मालूम है कि मेरा माल दूसरे को दिया जाता है, ये किस हद तक तमलीक जायज़ है? जवाब यह है कि तमलीक का यह सिलसिला जो है इसकी दुरुस्तगी करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और जिनका यह मामला बताया जा रहा है वहाँ इस बात का खदशा है कि तमलीक हुई ही नहीं होगी, इसलिए तमलीक को समझना भी जरूरी है
और उसको ठीक तरह से अमल होना भी जरूरी है। तबलीग के नाम पर ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि हम जकात उस जगह पर खर्च कर रहे हैं जहां जकात अदा नहीं होगी। इस सूरत में जकात खर्च करने वाला मुजरिम होगा, जकात देने वाले बरी हो जाएंगे। इसलिए तबलीग के सिस्टम को समझना भी जरूरी है और उसका अमल करना भी, उस पर अमल करना भी जरूरी है। ये जो सवाल किया जा रहा है, इस सवाल में बात वाजे नहीं हुई है कि यतीम बच्चे के नाम पर जब जकात दी गई तो आप उस बच्चे की जकात उससे लेकर के दूसरे पर कैसे खर्च की जा रही है, और खर्च करने वाला कौन है? वो उस बच्चे का वकील है या वो खामखा कोई जिम्मेदार बन गया है? जब तक वो बातें वाजे ना हो तब तक इस बारे में कहना मुश्किल है। अलबत्ता तबलीग के बारे में उसूली तौर पर यह बात अर्ज की जा रही है कि तबलीग को ठीक तरह से समझना भी जरूरी है और उस पर अमल करना भी जरूरी है। जैसे कि मुस्तनद अहले इल्म और काबिले एतमाद मदरसा चलाने वाले मोहतरम हजरात ठीक तरह से तबलीग करके फिर जकात को खर्च करते हैं, जकात भी अदा हो जानी चाहिए, मदरसे की जरूरियात भी पूरी होनी चाहिए और बच्चों के तकाजे भी पूरे होने चाहिए। मीर फैयाज साहब सवाल करते हैं, फिदिये की क्या मिकदार है और क्या जो मिकदार सदके फितर के वही फिदिये की भी है? जवाब है कि हाँ, फिदिया की भी वही मिकदार है जो सदके फितर की है, लेकिन सदके फितर की मिकदार जो है वो कम से कम 1.5-2 किलो गंदुम या उसका आटा या उसकी कीमत, और ज्यादा से ज्यादा उसकी कीमत को तय की जानी चाहिए। खजूरें भी दी जा सकती हैं, किशमिश भी दी जा सकती हैं। फिर खजूरों की किस्में अलग अलग हैं, 100 रुपये किलो भी खजूर है, 200 रुपये किलो भी खजूर है, 500 किलो भी खजूर हो सकती है, 1000 रुपये किलो भी खजूरें हो सकती है। इसी तरह से किशमिश मुख्तलिफ किस्मों की है, मुख्तलिफ अकसाम की है, मुख्तलिफ कीमतों की है। और खजूर और किशमिश के जरिए जब सदका फितर अदा करना चाहेंगे तो 3.5 किलो या उनकी कीमत अदा करनी है। बहरहाल मैंने कम से कम मिकदार भी अर्ज कर दी और ज्यादा से ज्यादा मिकदार खुद तय की जा सकती है, वो खजूरों या किशमिश के जरिए से हो। अल्लाह ने जिनको माली वसत अदा की है उनको चाहिए कि वो ज्यादा से ज्यादा सदका फितर अदा करें और ज्यादा सवाब होगा। जनाब तारिक रजा शाह साहब कादरी सवाल पूछते हैं, क्या सदका फितर अपने कबीले में किसी मुस्तहिक को दे सकते हैं? जवाब यकीनन दे सकते हैं, बल्कि अफजल तो ज़बील कुर्बा ही है। ज़बील कुर्बा को इसलिए दिया जाए कि वो कराबतदार हैं, बशर्ते कि वो मुस्तहिक हो। ऐसे जकात कराबतदारों को देना ज्यादा अफजल है बशर्ते कि वो मुस्तहिक हो। एक शख्स गुज़श्ता सालों की ज़कात देना चाहता है लेकिन उसको मालूम नहीं है कि वो साहिब निसाब कब बना है, अब वो किस तरह ज़कात अदा करे, तो जवाब उसका ये है कि उसको खुद तखमीना करना होगा, उसको खुद तहरी करनी होगी, उसको खुद सोचना और गुमान करना होगा कि ज्यादा से ज्यादा फला साल से मैं साहिब निसाब बना हूँ। इसके बगैर और कोई रास्ता नहीं है। अब जहां उसका जहन पहुंचेगा गौर करते हुए तो वहां से अपने आप को साहिब निसाब मान लें और उसके बाद फिर साल ब साल वो ज़कात अदा करता रहेगा। मसलन एक शख्स ने आज गौर किया कि मैंने स्कूल की तालीम ख़त्म करने के बाद या मदरसे की तालीम ख़त्म करने के बाद जब मैंने कमाना शुरू किया तो फला टाइम से मैं कमाने लगा और कमाई मेरी इतनी आती थी, इतना मुझे खर्च होता था, तो मेरा अंदाज़ा यह है कि मैं 3 साल पहले मुहर्रम के महीने में साहिब निसाब बना हूँ। तो सत अब यह कि मुहर्रम से मेरा निसाब शुरू होगा और मुहर्रम से अगले साल मुहर्रम इतनी रकम होगी उसका भी तखमीना और उसकी इतनी ज़कात होगी, फिर मुहर्रम से अगला मुहर्रम। तो इसका मतलब यह है कि हमने मुहर्रम से अपने आप को साहिब निसाब मान लिया, अब मुहर्रम से लेकर मुहर्रम तक हमारा साल पूरा होगा, इस तरह से वो ज़कात का अपना निज़ाम बना सकते हैं। दूसरा सवाल यह कि जो लोग जेलों में कैद हैं क्या उनको वहाँ ईद की नमाज पढ़नी है या माफ़ है? जब वो ईद की नमाज वहाँ पढ़ सकते हो तो ज़रूर ईद की नमाज पढ़ें, और अगर पढ़ने की इजाजत नहीं दी जा रही है तो फिर अल्लाह इंशाल्लाह माफ फरमाएंगे। मोहम्मद अल्ताफ साहब को पड़ा से सवाल करते हैं, बनार का मदरसा है जहां अक्सर तालिबात से फीस ली जाती है, कुछ बहुत थोड़ी सी हैं जिनसे फीस नहीं ली जाती, मदरसा दिन का है, कयाम व ताम का कोई इंतजाम नहीं, ऐसे इदारे को जकात देना कैसा है? इस सवाल का जवाब हम तब दे सकते हैं कि जब उस इदारे के जिम्मेदार ये सवाल करें कि साहब हमारा इदारा ये है, हम इस तरह से तालिबान को फीस लेकर के पढ़ा रहे हैं, अब हम जकात ले रहे हैं और फला जगह खर्च करते हैं, तब बताया जा सकता है उनका जकात देना सही है और जहां वो खर्च कर रहे हैं वहां उनका खर्च करना सही होगा या नहीं। अशफाक अहमद साहब भद्रवा से सवाल करते हैं, क्या मोबाइल पर कुरान शरीफ की तिलावत कर सकते हैं या नहीं? इस तरह अगर मोबाइल की स्क्रीन पर कुरानी आयत हो तो क्या स्क्रीन को की उस जगह को बेवजू छू सकते हैं या नहीं? जवाब यह है कि मोबाइल पर जो कुरान शरीफ की तिलावत की जाती है यकीनन वो तिलावत ही है, इसमें कोई शक नहीं, वो कुरान की तिलावत हो रही है, मगर जो फायदा, जो असर, जो कैफियत, जो नूरानियत और जो असरात उस तिलावत में होंगे जिसमें हाथ में
قرآن کریم کا صحیح مبارک لے کر کے ادب کے ساتھ رحل پر رکھ کر باوضو ہو کر قبلہ روح بیٹھ کر کے اللہ کی قدرت اور اس کی رحمت کا استحضار کر کے اللہ کے کلام کا ذہن میں تصور کر کے پھر تلاوت کی جائے, اس کے اثرات زیادہ بہتر ہوں گے بمقابلے اس کے کہ ہم موبائل ہاتھ میں لے کر کے تلاوت کریں. یقیناً یہ تلاوت ہے مگر وہ اثرات اس میں نہیں ہوں گے. اس کے بعد پھر سکرین پر جو قرآن کی آیتیں آتی ہیں تو کیا اس چھونے کے لیے باوضو ہونا ضروری ہے یا بے وضو؟ تو اس میں کچھ علماء کی رائے یہ ہے کہ باوضو ہونا شرط ہے, بلا وضو سکرین پر ہاتھ نہیں لگا سکتے اگر وہاں آیات ہیں, اور کچھ علماء کی رائے یہ ہے کہ ہاتھ لگا سکتے ہیں. احتیاط کا تقاضا یہ ہے کہ بے وضو ہونے کی حالت میں قرآن کی کریم میں آیتیں نہیں چھونی چاہیے. جناب غلام نبی صاحب کپڑا سے سوال کرتے ہیں کہ جی بی فنڈ کے انٹرسٹ پر سود کا اطلاق نہیں ہے مگر بہت سارے ملازم اسی انٹرسٹ کے لیے کافی رقم جی بی فنڈ میں ڈالتے ہیں, جیسے کہ کمپلسری ان کو 5,000 ڈالنے ہیں وہ 20,000 ڈالتے ہیں, اس کا کیا حکم ہے؟ جواب یہ ہے کہ جی بی فنڈ کے متعلق اب تک کی جو تحقیقات ہیں وہ یہ ہیں کہ جی بی فنڈ کے نام پر جو رقم ہماری ڈپارٹمنٹ جمع ہو جاتی ہے وہ ہماری رقم نہیں ہے, اس پر زکات بھی لازم نہیں ہے, اور اس میں جو اضافہ کیا جا رہا ہے ڈپارٹمنٹ کی طرف سے وہ اضافہ اگرچہ انہوں نے وہاں سود لکھا ہے لیکن وہ شرعی ضابطے میں سود نہیں بنتا. اب اگر کسی شخص نے کمپلسری جی بی فنڈ کے علاوہ زائد یہاں سے جمع کرا دیا تو زائد جو یہاں سے جمع کرا ہے اس پر وہاں سے جو اضافی رقم آئی ہے وہ بھی یقینی طور پر سود نہیں ہے, اس میں سود کا شائبہ تو ہے لیکن یقینی طور پر سود نہیں ہے. اب احتیاط کا تقاضا تو یہ ہے کہ آدمی اپنی جمع شدہ رقم وہ وصول کر لے, اس پر جو اضافی رقم انٹرسٹ کے نام پر دی جا رہی ہے وہ بھی اس کا حق ہے, اس نے اپنی رضامندی سے جو اضافی رقم وہاں جمع کرائی وہ بھی اس کا حق ہے, اس تیسری والی رقم پہ جو اضافہ وہاں سے ہوا ہے اس کے بارے میں شبہ ربا ہے, جیسا کہ حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب نور اللہ مرکز دہلی نے لکھا ہے کہ شبہ ربا ہے, حقیقت ربا نہیں ہے. تو اس شبہ ربا کے بنا پر اگر اس کو نکال کر کے پھر ان جگہوں پر خرچ کیا جائے جہاں سود کی رقمیں خرچ کی جا سکتی ہیں مثلاً انکم ٹیکس میں یا غریبوں کے تعاون میں تو اس کی گنجائش ہے. کیا عورتوں کا اپنی شادی یا نکاح کی تقریب میں لہنگا پہننا جائز ہے؟ کیا کسی صحابیہ نے کبھی ایسا تہبند پہنا ہے جس کے زیورات سے زینا کی گئی ہو؟ اگر ایسا ہے تو کیا اس کو آج کل کا جو لہنگا بازاروں میں آتا ہے وہ عورتیں استعمال کر سکتے ہیں یا نہیں؟ جواب یہ ہے کہ لہنگے کا تصور جو آیا ہے وہ دراصل غیر مسلم سوسائٹیوں سے ہمارے معاشرے میں آیا ہے. غیر مسلم سوسائٹیوں میں کچھ عورتوں کا لباسی لہنگا تھا اور بعد میں وہ فیشن والوں نے, فلم انڈسٹری والوں نے بطور فیشن کے عام کرا دیا اور اس کے نتیجے میں ہمارے گھروں تک پہنچ گیا. اس لیے باحیا خواتین, معزز خواتین, باوقار خواتین اور اسلامی ذہن رکھنے والی خواتین جو فخر کے ساتھ اپنے مسلمان لباس کے ساتھ رہنا چاہتی ہیں ان کے لیے ہرگز یہ لہنگا کوئی پسندیدہ لباس نہیں ہے, کوئی بہتر لباس نہیں ہے. غیروں کی طرف سے آئی ہوئی چیز ہمارے گھروں میں داخل ہو گئی اور ہم سمجھتے ہیں اگر لہنگا نہیں پہنیں گے تو ہم اچھی نہیں بنیں گے. نہیں نہیں نہیں, اسلام نے بدن کو سجانے کی اجازت دی ہے مگر سجانے کے لیے وہ لمٹ بھی طے کر دیتا ہے. مثلا اگر آج لوگ عورتیں یہ سمجھتی ہیں ہمیں اپنے بدن سجانے ہیں مگر سیکنڈ ٹائٹیں پہنی ہیں, تو جواب ہے کہ سیکنڈ ٹائٹیں عورتوں کے لیے سراسر حرام ہے, چاہے لوگوں کو یہ ہضم بات ہو یا نہ ہو, لیکن جو چیز حرام ہے. اللہ کے نبی نے لعنت فرمائی ان عورتوں پر جو مردوں جیسا لباس پہنے, اور اللہ کے نبی نے لعنت فرمائی ان مردوں پر جو عورتوں کا جیسا لباس پہنے. اسلام یہ چاہتا ہے مرد مرد رہیں, عورتیں عورتیں رہیں, مرد اپنے تشخص پر بچائیں برقرار رکھیں, عورتیں اپنے تشخص پر, مرد فخر محسوس نہ کریں عورتیں بن کر کے, اور عورتیں ڈریس پہن کر کے مرد بن کر فخر محسوس نہ کریں. عورتوں کے لیے فخر یہ ہے کہ وہ نسوانیت کے عفتوں کے ساتھ رہیں, اور مرد کے لیے فخر یہ ہے کہ وہ مردانگی کے ساتھ رہیں. کوئی آدمی دوسرے کے متعلق تمنا نہ کرے میں وہ بنتا اور یہ بنتا. یہ دراصل آج کے طرح طرح کے بے شمار خرابیوں میں سے ایک خرابی یہ بھی ہے کہ صاحب مرد کو مرد رہنے پر اکتفا نہیں ہے اور وہ جو ہے عورتوں کی طرح سے زلفیں باندھ رہے ہیں, اور عورتیں عورتیں نہیں رہنا چاہتی ہیں, وہ مرد بننا چاہتی ہیں سیکنڈ ٹائٹیں پہن کر اور مردوں جیسی شرٹیں پہن کر کے. بہرحال اسلام نے دونوں کے حدودیں الگ الگ کر دی ہیں, دونوں کے لیے لباس الگ الگ کر دی ہیں. حدیث کے الفاظ میں سنا دیتا ہوں, اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا لعن اللہ المتشبہین من الرجال بالنساء ولعن اللہ المتشبہات من النساء بالرجال, اور جو غیر قوموں کا لباس اختیار کرتے ہیں ان کے لیے اللہ کے نبی علیہ السلام کی ارشاد ہے من تشبہ بقوم فهو منهم, جو دوسری قوموں کا شعار اختیار کرتے ہیں. مسلمانوں کو چاہیے کہ اپنے نبی کا وہ شعار بچا کر کے رکھیں جو اسلامی تہذیب کی نمائندگی کرتا ہے, نہ کہ ہم مسلمان
न कि हम मुसलमान अपने नबी की तहजीबी चीजों को खत्म कर दें और गैरों की चीज अपनाएं। गैरों की चीज अपना करके हम समझते हैं हम तरक्की कर रहे हैं, हम तरक्की नहीं कर रहे हैं, हम दूसरों के जहनी और अमली गुलाम बनते जा रहे हैं। बहरहाल ये लहंगा पहनना कोई पसंदीदा चीज नहीं है। सैफ साहब कराची से सवाल करते हैं, जिक्र करते हुए अक्सर कहा जाता है कसरत से जिक्र किया जाए, इससे मुराद क्या है? कुरान करीम में अल्लाह ताला शानो इरशाद फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनु ज़िकरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, ऐ ईमान वालों बहुत ज्यादा अल्लाह का जिक्र करो। कुरान करीम में अल्लाह ताला शानो फरमाते हैं, वला ज़िक्रुल्लाह अकबर, अल्लाह का जिक्र बहुत बड़ी चीज है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम सलाम को मुबारक इरशाद है, तेरी जुबान हर वक्त जिक्र से तर रहे। अब ये जिक्र से तर रहने के माना यह है कि हर वक्त अल्लाह हमारे दिमाग और हमारी जुबान पर चालू रहे। इसके लिए अब दो चीजें अलग अलग हैं। एक तो यह है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने हर हर अमल के लिए जो दुआएं हमें सिखाई हैं वो दुआएं हम याद करें और दुआएं याद करते हुए उन दुआओं को पढ़ें। और हर आदमी हर हालत में किसी न किसी दुआ को पढ़ने की जरूरत महसूस करेगा। मसलन हम बैठे हुए हैं, हमने अचानक सुना फल आदमी को हादसा हो गया, हमने फौरन कहा इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजून, ये जिक्र हो गया। अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह, अल्लाह माफ़ फरमाए, अल्लाह रहम फरमाए, ये अल्लाह का जिक्र हो रहा है। फिर साहब ने कहा या अल्लाह आपने हमको महफूज रखा, हम शुक्र गुजार हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, हम भी गाड़ी में चलते रहते हैं अब तक अल्लाह ने, ये सब जिक्र हो रहा है। इसी तरह से हमने सुना फलाने को हादसा हो गया, फलाने को कोविड हो गया, फलाने को कैंसर हो गया, फलाने का टेस्ट खराब हो गया, फलाने का लॉस हो गया, फला जो भी हम किसी परेशानी की बात सुने हम फौरन कहें अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी आफ़ानी मिम्मा इब्तलाहु फ़ीह, अल्लाह का हम अल्लाह की बारगाह में हम्द और शुक्र जिस अल्लाह ने हमको महफूज रखा उस मुसीबत उस परेशानी से जो मैंने सुनी या मैंने देखी, तो हमने अल्लाह का, तो हम हर हाल में अल्लाह का जिक्र है। बैतुलखला जाएं तो दुआ, वापस निकलें तो दुआ, खाना खाएं तो दुआ, खाने से फारिग हो जाएं तो दुआ, गाड़ी में बैठे तो बिस्मिल्लाह पढ़ करके गाड़ी स्टार्ट की, गाड़ी चलने लगे तो जो दुआएं से कर, हर हाल में जो अल्लाह के नबी ने दुआएं की हैं जब उनको दुआओं का पढ़ने का एहतमाम करेंगे तो ये कसरत जिक्र में का पहला अमल है। दूसरा अमल बार बार हम जुबान से कहें अल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम एक दिन में 100 मरतबा इस्तिग़फ़ार करते थे। इसी तरह से बार बार अल्हम्दुलिल्लाह, बार बार अल्लाहु अकबर, जब नीचे उतराई में चलें, जब ऊपर चढ़ाई पर चढ़ें तो अल्लाहु अकबर, जब उतराई तो सुबहानअल्लाह, और बराबर में चले तो अल्हम्दुलिल्लाह। ये जो कैफियात के एतबार से जिक्र फरमाया गया यही जब करते रहेंगे तो इसी का नाम कसरत जिक्र है। और तीसरी चीज इस सिलसिले में है कि जब किसी शख्स का ताल्लुक किसी शेख के साथ हो और शेख ने जो जिक्र जिस तरह से तजवीज किया है उस तरह से तजवीज किए हुए तो जिक्र पर जब अमल करेंगे तो उसके बाद फिर अल्लाह ताला शानो जुबान को जारी कर देते हैं। और बाजी अल्लाह के बंदे वो हैं जिनका दिल हर वक्त जिर कर रहा है, बाजे अल्लाह के बंदे वो हैं जिनका सांस हर वक्त जिर करता है, और बाजे अल्लाह के बंदे वो हैं जिनका जिनकी जुबान हर वक्त जिक्रुल्लाह में तर रहती है। अगर ये कैफियत नसीब हो जाए तो गया बंदा हर वक्त अल्लाह के साथ अटैच है, और यही वो कैफियत है जिसको कहते हैं कैफियत मुराकबा और कैफियत मुशाहदा। अल्लाह के नबी अलैहि सलाम ने फरमाया अंताबुदुल्लाह का अन्ना का तरह, तुम हर वक्त ये समझो कि तुम अल्लाह के सामने हो, अल्लाह तुम्हें देख रहा है और तुम्हारा तुम्हारा दिमाग तुम्हारी सोच तुम्हारी जुबान अल्लाह के साथ मरबूत रहे, यही है कसरत जिक्र। जनाब अब्दुल्लाह साहब बारामूला से सवाल करते हैं कि जो फिकही किताबों में मेहराब के अंदर नमाज पढ़ने को मकरूह लिखा है उसकी वजह क्या है? जवाब यह है कि यहूदियों का इमाम मेहराब के अंदर इस तरह से खड़ा होकर के नमाज पढ़ाता था कि मुक्तजों को इमाम साहब नजर ही नहीं आते थे, वो वाली मेहराब जो है वो है मकरूह। हमारी मस्जिदों में जो मेहराब है ये मकरूह नहीं है, ये उस जुमरे में आती ही नहीं है। दरअसल मेहराब का एक खास तस्वीर एक कमरा है जिस कमरे के अंदर इनका इमाम बैठ जाता था और वो मुक्तजों को नजर ही नहीं आता था, इल्ला माशाल्लाह एक आध मुक्तजों को नजर आएगा इमाम साहब अंदर मेहराब के अंदर हैं। मान लीजिए वो एक कैबिन के अंदर बैठ जाते थे, इस कैबिन के अंदर बिल्कुल ऐसे जैसे कि बाज़ बसों के अंदर ड्राइवर जो है वो कैबिन अपने कैबिन में होता है, या जहाज के अंदर कप्तान जो है वो अपनी कैबिन में होता है, सवारियों को नजर ही नहीं आता। बस ठीक इस तरह से यहूदियों का और का इमाम जो है वो मेहराब के अंदर बंद होकर के नमाज पढ़ाता था, उस मेहराब को अल्लाह के नबी ऐसा ना माना फरमाया यहूदियों की मुशाबहत की वजह से। हमारी मस्जिदों में जो मेहराबे हैं ये न उस किस्म के मेहराब है और न हमारा इमाम उस तरह से नजरों से गायब होता है, लिहाजा इन मेहराबों में नमाज पढ़ना बिल्कुल दुरुस्त है। चुनाचे यही बर सगीर के अंदर जब से इस्लाम आया उस वक्त के बाद से आज तक जो कदीम से कदीम मसाजिद हैं, मुगल दौर की बनी हुई अजीम शान मसाजिद जो उस जमाने के बड़े बड़े अहले इल्म की निगरानी में तामीर की गई हैं, और मसाजिद के अंदर भी मेहराबे मौजूद हैं। दिल्ली की जामा मस्जिद देखें, लाहौर की शाही मस्जिद देखें, इसी तरह से यहाँ कश्मीर के अंदर जो बहुत पुरानी जामा मस्जिद है, इसी तरह से पत्थर मस्जिद है,
या इसी तरह से खानकाह मोहल्ला का की मस्जिद है, मेहराबें हैं, ये वो मेहराब नहीं है जिस मेहराब के अंदर नमाज पढ़ने को मकरूह। अगर नमाज के अंदर मेहराब के अंदर नमाज पढ़ना मकरूह हो जाए तो ये मेहराब बनानी क्यों है फिर? बहरहाल मेहराबों की ममानात का ताल्लुक दर हकीकत इससे नहीं। और सबसे आखिरी बात यह है, मदीना तैयबा मस्जिद नबवी के अंदर मेहराब बनी हुई है, मदीना तैयबा मस्जिद कुबा के अंदर मेहराब बनी हुई है, और उस मेहराब के अंदर इमाम नाम खड़ो के नमाज पढ़ता है। अलबत्त यह है कि वह मेहराबे उस तरह से नहीं है जैसे यहूदियों की मेहराबी होती थी, यहूदियों की मुशाबहत वाली मेहराबे अल्लाह के नबी ने मना फरमाई थी। बिलाल अहमद साहब जिला कुपवाड़ा, हमारे मस्जिद में नमाज इशा नमाज तरावी के वक्त होने से पहले शुरू कर लेते हैं। नमाज इशा और नमाज तरावी के सिलसिले में अच्छी तरह से समझना चाहिए। नमाज इशा का जो वक्त नमाजों के औकात बताने वाले टाइम टेबल जैसे मिकातु सलात जो यहाँ के एक मुस्तरद तरीन आलिम और बुजुर्ग का तैयार किया हुआ है और काबिल एतमाद है, और दुनिया भर के जितने औकात सलात बताने वाले टाइम टेबल हैं वो तब इसकी ताहीर करते हैं और ठीक इसी के मुआफिक हैं। इस मिकातु सलात में दिए हुए वक्त के मुताबिक नमाज इशा पढ़नी चाहिए, उस टाइम पर अजान पढ़नी चाहिए। मसलन फर्ज कीजिए आज अगर नमाज इशा का वक्त दिखाया जा रहा है 8:55, तो ठीक 8:55 के बाद अजान होनी चाहिए, उसके बाद जमात खड़ी। कश्मीरियों का वो जो मिजाज है जब नमाज पढ़ने का, उस मिजाज की वजह से नहीं बल्कि वाकईतन कोई मजबूरी है, तो नमाज मिकातु सलात में जो वक्त दिया गया है उस वक्त से सिर्फ 10 मिनट पहले अजान इशा पढ़ी जा सकती है, उसके बाद भी जमात पढ़ी जाए। अगर उससे भी पहले अजान या जमात पढ़ी गई तो वो वक्त से पहले वो अजान है और वक्त से पहले वो नमाजें पढ़ी जा रही है। इस सिलसिले में बाज़ लोग खामा खा जिद करते हैं और चंद मिनटों की जल्दी जल्दीबाजी की बना पर नमाजें खराब कर देते हैं। गौर किया जाए गुरूब आफ्ताब का वक्त मसलन 7:15 है, अगर हम 7:10 पर मगरिब की नमाज पढ़ेंगे तो जाहिर है वो नमाज अदा नहीं होगी 5 मिनट पहले पढ़ी गई। तो जैसे नमाज मगरिब 7:15 के बाद पढ़ी जानी चाहिए, अगर 7:10 पर नमाज मगरिब पढ़ेंगे तो अदा नहीं होगी। बस ठीक इसी तरह से नमाज ईशा का वक्त जो वक्त आगाज है उससे पहले वो नमाज ईशा नहीं होनी चाहिए। अब 5 मिनट के लिए लोग मस्जिद करते हैं और बहुत सारी मस्जिदों में कुछ हजरात हमारे कुछ इंतजामिया वाले कहीं इमाम साहब कहीं एक और कोई नमाजी जो है वो जिद करके रहता है कि नहीं साहब बस फला टाइम पर नमाज पढ़नी है, कभी हालात का बहाना कभी कुछ, और ये सारे बहाने होते हैं, हकीकी तकाजे नहीं होते हैं। कुछ लोग कहते हैं जनाब हालात खराब बीमारी का खतरा है, तो अब सवाल ये है 7:45 आप नमाज पढ़ेंगे इसमें बीमारी का खतरा नहीं है, और 8 बजे नमाज पढ़ेंगे इसमें नमाज का खतरा कैसे हो गया? या इसी तरह से अगर कोई आदमी कहता है नहीं साहब बीमारी का खतरा है लिहाजा 8:30 पढ़ेंगे, 9 बजे पढ़ेंगे तो फिर बीमारी है, तो 8:30 बीमारी के हिफाजत की गारंटी किसने दी है? ये तमाम दरहते के नफ्स के धोखे हैं, और ये धोखे जो है वो तरह तरह के अल्फाज के साथ सामने आते हैं। ऐसे तमाम भाइयों का अपना सुधार करना चाहिए और वो खामखा अपनी नमाज दूसरों की नमाज जब नमाज पढ़नी है तो वक्त पर पढ़ें, और अगर किसी को वाकई डर लग रहा हो तो अपने घर में नमाज पढ़े मगर वक्त पर पढ़ें। वक्त से पहले जमातें हरगिज नहीं होनी चाहिए। उसामा बिन हसन बानिहाल से सवाल करते हैं, अगर किसी मस्जिद में असर की नमाज मिसले अव्वल के एतबार से पढ़ी जाती हो तो उस मस्जिद में नमाज का क्या हुक्म है? अचानक वक्ती तौर पर अहयानन बक्तन अगर किसी मस्जिद में मिसले अव्वल पर असर की नमाज अदा की गई, मिसले अव्वल के बाद अदा की गई तो नमाज अदा हो गई, लेकिन मामूल बनाना सही नहीं है। मामूल यही होना चाहिए कि हम ऐसी मस्जिद में नमाज पढ़ें जिन मस्जिदों में मिसले दौम खत्म होने के बाद नमाज असर पढ़ी जाती है। मोहम्मद मकसूद सैफुल्ला साहब उनसे सवाल करते हैं, रास्ते में सड़क या गाड़ियां मशीनें वगैरह की मरम्मत करने के लिए दुकानों के बंद होने के बाद सामने पड़े हुए पुराने नट बोल्ट वाशल इकट्ठा करके इस्तेमाल कर सकते हैं? तो जवाब है कि हाँ, ये जो रास्ते में गिरे पड़ी चीजें हैं ये चूंकि उस जिस शख्स की गिरी पड़ी चीजें हैं उसने छोड़ दी हैं, इसलिए अगर आप उठा करके अपनी जात में अपने जात के लिए इस्तेमाल करना चाहें या बेचना चाहें तो उसमें कोई मजाका नहीं है। फरहत अहमद शाह साहब सोपुर से सवाल करते हैं, अगर किसी ने 15 साल रिश्वत और हराम कमाई से घर तामीर किया और ज्यादा बनाई फिर उसके बाद उसे मुकम्मल तौबा की तौफीक मिली तो इस सूरतेहाल में हराम कमाई की दौलत के मुतालिक शरीयत का क्या हुक्म है? जवाब यह है कि हराम दौलत से जो जो कुछ तैयार किया गया वो भी हराम है, वो हलाल नहीं हो सकता, और सिर्फ तौबा करने से वो हराम कमाई से तैयार होने वाली बिल्डिंग हलाल नहीं बनेगी। इसके लिए तो आखिरी हल ये है कि जितनी रिश्वत की रकमें ली हैं उतनी रकमें जो हैं वो उन लोगों को वापस कर दी जाए जिनसे रिश्वतें ली गई हैं, और साथ में तौबा भी की जाए और उनसे माफी भी मांगी जाए, क्योंकि रकम आज जो उतनी वापस दे रहे हैं इस रकम की वैल्यू वो नहीं है
जो उस वक्त थी। मसलन फर्ज कीजिए किसी शख्स ने ड्यूटी के दौरान रिश्वत ली है 10,000 रुपया और साल हर साल के बाद आज वो 10,000 वापस करेगा, तो जाहिर है जिस वक्त रिश्वत ली थी उस वक्त 10,000 की माली हालत कुछ और थी, माली हैसियत कुछ और थी, और आज उन 10,000 की माली हैसियत वो नहीं है, इसलिए माफी भी मांगनी होगी। और अगर आदमी जानता कि मुझे मालूम नहीं है किन किन लोगों से मैंने कितनी रिश्वत ली है, तो इतनी रकम सदका और खैरात करनी होगी, या अल्लाह जिन जिन लोगों से मैंने रिश्वतें ली हैं मैं ये सदका और रकम मैं सदका उनकी तरफ से कर रहा हूं ताकि इसका सवाब उनको मिल जाए और मैं आखिरत में बरी हो जाऊं, और फिर अल्लाह से दुआ भी करता रहेगा तब आखिरत में बरी हो सकता है। और अगर ये रिश्वत से खड़ी करने वाला बिल्डिंग खड़ी करने वाला शख्स जा चुका है तो उनके औलाद को चाहिए कि वो ये देखे कि इस हमारी बिल्डिंग के अंदर हराम पैसा कितना लगा है, उतना पैसा इस हराम बिल्डिंग से बाहर निकालें, चाहे उनको अपनी जमीन बेचनी पड़े, चाहे अपना बाग बेचना पड़े, चाहे कुछ भी करना पड़े, इतनी रकम बाहर निकाल करके वो खर्च करें, या तो रिश्वत वालों को वापस दे दें और या फिर गरीबों के नाम पर सदका कर दें, तब उनका ये मकान जो है वो पाक साफ रह सकेगा, वरना ये हराम मकान के अंदर रहने के रहने वाले करार पाएंगे और इस हराम मकान के अंदर रहने की जो नहुसतें हैं वो नहुसतें आती आती रहेंगी। दरअसल इस मामले में हो सकता है कुछ लोग समझे ये शरीयत का हुक्म सख्त है, ये सख्त नहीं है, कानून कानून है, उसूल उसूल है, और मालिया का मामला इतना सख्त है कि कयामत के दिन अल्लाह ताला शानहु मालिया के मामले में कोई दखल नहीं देंगे। जिसने दूसरे का माल गलत तरीके से हड़प किया होगा उसको उसका फिदिया उसका बदला लाजमन देना होगा। लिहाजा जो लोग हराम दौलत कमा करके लोगों से रिश्वत लेकर के फिर चीजें खड़ी करते हैं उनको अच्छी तरह से समझना होगा कि वक्ती तौर पर तो आपने आराम और राहत और ऐश कर लिया मगर आखिरत में यह आपके लिए दर्दनाक अजाब का जरिया बनेगा, बचने की सबील सिर्फ यही है। शादा मंजूर साहब श्रीनगर से, क्या कोविड मरीज को गुस्ल दिए बगैर दफनाया जा सकता है या नहीं? जवाब है हरगिज नहीं, कोविड मरीज को भी गुस्ल देना जरूरी है, उसी तरह से गुस्ल दिया जाए जिस तरह से बाकी मुर्दों को गुस्ल दिया जाता है। इस वक्त हमारे मुआशरे में आमतौर पर क्या हो रहा है कि साहब जो कोविड का मरीज है उससे लोग इस तरह से डरते हैं कि जैसे कुत्तों से, कुत्ते के कुत्ता मरा हुआ हो वो जो सुकून सलूक उसके साथ किया जा रहा है वही सलूक अब कोविड मरीजों के साथ भी किया जा रहा है। इस सिलसिले में गौर करने की चंद बातें सुन लें। पहली बात, जिस वक्त ये कोविड का शिकार शख्स घर में था या अस्पताल में, डॉक्टर इलाज कर रहे थे, तीमारदार उसकी तीमारदारी कर रहे थे, दवाई देने वाले दवाई खिला रहे थे, सफाई करने वाले सफाई करा रहे थे, ये बाथरूम भी जाता था और ये सारे काम हो रहे थे। अब जब ये मर गया और मरने के बाद फिर पॉलिथीन की लिफाफे उसको बंद कर दिया, अब इस तरह से उससे डरते हैं कि जैसे कोई खतरनाक किस्म का वायरस बाहर भी है और नजदीक भी नहीं आने देते हैं, ये रविश सही नहीं है। और ये बहाना बना लिया गया है कि बगैर गुस्ल के लोगों को दफन किया जा रहा है। अच्छी तरह से समझ लिया जाए, जब आप इस कोविड पेशेंट के जिंदा होने की हालत में इसका इलाज भी कर रहे थे, इसके करीब भी जा रहे थे, उस वक्त जो एहतियातें आप कर रहे थे वो सारी एहतियातें इसको गुस्ल के दौरान भी कर ली जाए। क्या गुस्ल के बाद इसका वायरस और ज्यादा स्ट्रांग हो गया? क्या गुस्ल क्या मरने के बाद इसके वायरस जो है वो बदन से बाहर फूटने लगा? हालांकि ये वायरस तय है, जो ही इसकी जान निकल जाती है वायरस कुछ देर के बाद वो वायरस खुद खत्म हो जाता है। डॉक्टरों की तहकीक तो यही है जो हमने बार बार सुनी। ये जो हमारे मुआशरे में है बिल्कुल प्लानिंग के साथ ऐसे मुर्दों को न गुस्ल देने दे रहे हैं, न कफन पहनाया जा रहा है, और बल्कि मैयत के वारिसों को नजदीक भी नहीं आने देते हैं और ऐसा खौफजदा करके रखते हैं कि जैसे कोई और बेचारे वो बिलखते रहते हैं, हम अपनी मैयत का चेहरा भी नहीं दे सकते, वो बिलखते रहते हैं कि हम अपने मैयत को हाथ भी नहीं लगा सकते। साहब मसला जहरा मसला है, जो एहतियातें इलाज के दौरान जो एहतियातें घरों में की जा रही हैं वो सवारी एहतियातें करके फिर गुस्ल करके फिर जनाजा पढ़ के दफन किया जाना चाहिए। दाढ़ी का ख्याल का पूरा तरीका वाजे वजह के साथ है, ख्याल ख्याल करना कैसा है? जवाब यह है पूरे चेहरे को पानी से धोना फर्ज है, इस फर्ज में दाढ़ी को भी तर करना जरूरी है, और दाढ़ी अगर बहुत ज्यादा घनी हो तो अंदर तक पानी पहुंचाना लाजिम नहीं है, बाहर से धोना काफी है। लेकिन अगर बहुत छिद्दी दाढ़ी है, हल्की दाढ़ी है और बाहर से अंदर की खाल नजर आती है तो फिर खाल के अंदर तक पानी पहुंचाना जरूरी है। अब अगर घनी दाढ़ी और लंबी दाढ़ी है तो उसमें चेहरे के ऊपर से इंसान ने चेहरा धोया, चेहरा ऊपर से तर हो गया, उसके बाद जब दाढ़ी का खिलाल करेंगे, यह खिलाल करना फर्ज और वाजिब नहीं है, या तो सिर्फ सुन्नत है या फिर मुस्तहब है। और खिलाल करने के तरीके दो किताबों में लिखे हुए हैं, एक तो इस तरह से खिलाल किया जाए
या इस तरह से खिलाल किया जाए। और अगर किसी ने खिलाल नहीं किया, सिर्फ चेहरे पर पानी डाल करके अच्छी तरह से ऊपर का हिस्सा तर हो गया और बालों के अंदर वाला हिस्सा खुश का खुश रह गया, तब भी आपका वजू दुरुस्त है। नाली में रोटी का टुकड़ा पड़ा हुआ हो नजर आ जाए तो नमाज के क्या करे? जवाब, एक रोटी का टुकड़ा नहीं, हर वो चीज जो किसी भी मखलूक की गजा बन सकती हो, चाहे हड्डी हो जो जिन्नात की गजा बनती है, चाहे रोटी का टुकड़ा हो जो परिंदों जानवरों की गजा बन सकता है या कुत्ते बिल्ली की गजा बन सकता है, चाहे वो दाना हो जो किसी परिंदे की गजा बन सकता है, बहरहाल जो भी कोई चीज किसी मखलूक की गजा बन सकती है, वो चीज गंदगी से निकालकर उसको धो करके पाक करके फिर किसी ऐसी जगह पर डाल दिया जाए जहां कोई मखलूक फायदा उठा सके। ये ईमान का मुख्तजा यही है, मुसलमानों का मिजाज यही था। हमारे बुजुर्गों में इस वक्त जो मौजूद शख्सियात हैं उनमें हजरत मौलाना मोहम्मद तकी उस्मानी मुद्दा जिल्लुहु वदामत बरकातुहु वहफिज़हुमुल्लाह हिफाज़तन तामा, उन्होंने वाकया लिखा है अपने वारिद गिरामी हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब नवरल्लाह बरकतहु बरदल्लाह मस्जिदहु, हजरत मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह अपने एक उस्ताद हजरत मौलाना सैयद असगर हुसैन रहमहुल्लाह ताला जो देवबंद में देवबंद ही के भाषण देते थे, उस सादात में से थे और वो हजरत मौलाना अनवर शाह साहब रहमहुल्लाह ताला के हम असर थे और उन्हीं के जमाने में दारुल देवबंद में उस्ताद थे। तो मुफ्ती शफी साहब हजरत मौलाना असगर हुसैन रहमहुल्लाह ताला के मुलाकात करने के लिए उनके घर हाजिर हो गए। इत्तेफाक से हजरत मियाँ साहब खाना तनावुल फरमा रहे थे, हजरत मुफ्ती शफी साहब को भी उन्होंने फरमाया तुम भी बैठकर खाओ। हजरत मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह तआला उनके साथ दस्तरखान पर बैठ गए। ताना खाना तनावुल करने के बाद फिर मुफ्ती शफी साहब फरमाते हैं, मैंने अर्ज किया हजरत मैं दस्तरखान उठा करके झाड़ के आ जाऊं, तो हजरत मौलाना सैयद असगर हुसैन रहमतुल्लाह तआला ने फरमाया मोहम्मद शफी क्या फरमाया होगा मौली शफी, दस्तरखान झाड़ना आता है? इन्होंने अर्ज किया हजरत इसमें कौन सा फन है या कौन से सीखने की चीज है, जाहिर है दस्तरखान सब लोग झाड़ते हैं, मैं भी उसी तरह से झाड़ूंगा। तो हजरत मौलाना असगर हुसैन रहमतुल्लाह ने फरमाया नहीं नहीं दस्तरखान झाड़ने का तरीका सीखो। उन्होंने कहा हजरत जरूर सिखाइए। तो हजरत ने फरमाया इसमें जो हड्डियां हैं ये हड्डियां उस जगह डालो जहां कुत्ते आते हैं वो खाएंगे, इसमें जो रोटी के बड़े बड़े टुकड़े हैं ये उस जगह पर डालो जहां परिंदे आते हैं, इसमें जो रोटी के खाने पीने के जो छोटे छोटे जर्रात हैं ये उस जगह डालो जहां चिवटियां आती हैं। तो ये तीनों चीजें मखलूक के हवाले हो गई। हजरत मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह ताला ने इस वाक़े को अपनी जिंदगी में सैकड़ों मरतबा बयान फरमाया होगा और उनके साहबजादगाने मोहतरमान इस वाक़े को बयान करते हैं। ईमान वालों के मिजाज ही होना चाहिए, हम अपने घरों में खाने पीने की जितनी चीजें जाया करते हैं और बाद में नालियों में फेंकते हैं, जाया कर हरगिज नहीं, खाने पीने की जो चीजें इस्तेमाल कर सकते हैं वो खाएं और जो चीजें बच जाती हैं वो उन जगहों पर डालनी चाहिए जहां कोई ना कोई मखलूक इनसे फायदा उठाए, चाहे वो परिंदे, चाहे वो कौवे और चिड़िया हों, चाहे वो चींटियां हों, चाहे कुत्ते और बिल्लियां हैं, सब अल्लाह के मखलूक हैं। अल्लाह ने जो चीजें पैदा फरमाई हैं याद रखें, अच्छी तरह से सुन लें, एक एक पानी का कतरा तैयार करने में अल्लाह की इस कायनात में कितनी ताकतें इस्तेमाल होती हैं, तो पानी का कतरा तैयार होता है। एक एक दाना जिसको हम चुटकी में उठाकर फेंक देते हैं, उस एक दाने के तैयार करने में अल्लाह की कितनी ताकतें इस्तेमाल होती हैं, फिजाई ताकतें, एनर्जियां, विटामिन, सूरज की गर्मी, जमीन की कुव्वतें, पानी, जमीन के अंदर की मिनरल्स, ये तमाम और मौसम, ये तमाम चीजें जमा होती हैं, काम करती हैं और उसके बाद फिर दाना तैयार होता है। मुझे याद आ कि एक दफा जब हम खाना खाते हुए देखा कि एक साहब ने शहद कुछ चाटा और बहुत सारा कतरों की शक्ल में नीचे गिर गया, तो मैंने उनसे कहा हजरत आप जरा गौर करें, ये जो शहद का एक कतरा दस्तरखान पर आपका गिर गया, इस एक कतरे शहद के तैयार करने में शहद की मक्खी को कई लाख चक्कर लगाने पड़े होंगे और उसके बाद फिर ये शहद का एक कतरा तैयार हुआ होगा और हजारों फूलों को चूस करके ये शहद का कतरा तैयार होगा जिसको आपने यूं चूट के उठाकर फेंक दिया। याद रखें गजाओं के जाया करने का जो मिजाज इस वक्त हमारे मौसम में पाया जाता है ये संगीन गलती है। एक तरफ से हम कहते हैं जिदनी रिज़्क या रज़्ज़ाक और दूसरी तरफ से हम रोजी जाया करते हैं, खुसूसन दावतों में प्लेटों पर बचा हुआ खाना जिस तरह से बाहर फेंकते हैं, ये तो बहुत खतरनाक हालत है। इसी के नतीजे में कभी कभी कहासालियां आ जाती हैं कि जब मेरे बंदे मेरी दी हुई रोजी का इस तरह से बर्बाद करने का अमल अपना रहे हैं, तो इनको कुछ दिन के लिए रोजी रोक ली जाए, अल्लाह हिफाजत फरमाए। बहरहाल खाने पीने की कोई भी चीज कहीं भी न डालनी चाहिए और गिरी पड़ी हो तो उठा करके ऐसी जगह डालनी चाहिए जहां कोई मखलूक फायदा उठा सके।
नमाज के दौरान चींटी वगैरह के दबकर मर जाने का अंदेशा हो। बहरहाल चींटी एक बहुत छोटी मखलूक है और बहुत कीमती मखलूक है और उसकी जिंदगी बड़ी सबक आमोज जिंदगी है। उसका हर अमल जो है वो इंसानों के लिए बेहतरीन नमूना है, लेकिन हमें जानबूझ करके न कुचलना चाहिए न तकलीफ। हाँ, अगर अल गफलतन और हमारे न चाहते हुए भी न जानते हुए भी अगर चींटी पांव के नीचे दब गई तो इंशाल्लाह अल्लाह के यहाँ उसका मुआवजा नहीं होगा, लेकिन जानबूझ करके हम बेएहतियाती के साथ चींटियों को कुचल दें या किसी भी मखलूक को तकलीफ पहुंचाएं, ये हरगिज़ सही अमल नहीं है। मोहम्मद अशरफ साहब हाजन सोनावारी से, कब्रिस्तान में जो दरख्त या घास होती है क्या महली की कमेटी उसको काटने के लिए बोरी करवा सकते हैं? जवाब है कि हाँ, दरख्तों को काटने के लिए भी बोरी कराना दुरुस्त और घास को कटवाने के लिए भी गोटी कराना दुरुस्त है। अब्दुल्ला साहब बारामूला से सवाल करते हैं, मेरे अकाउंट में जनवरी 2021 से 5 लाख रुपए जमा हैं, अब मुझे कितनी ज़कात अदा करनी है? जवाब यह है कि जनवरी 21 में आप देख लें कि कमरी महीना कौन सा था, उस वक्त से आप देख लें कि अगला एक साल जब आएगा, यानी जनवरी से लेकर अगली जनवरी 2022 तक, ये एक साल हो गया, और एक साल के बाद फिर आप देख लें कि इन 5 लाख रुपए की ज़कात 2.5% जितनी बनती है वो 2021 से 2022 तक, लेकिन यह ज़कात आपको अदा करनी है तो 2022 के जनवरी में। अब अगर आज ही वो ज़कात आप अदा करना चाहें तो आपकी ज़कात अदा हो जाएगी। 1 लाख रुपए की बनती है 2500 रुपए, 2 लाख रुपए की बनती है 5000 रुपए, 4 लाख रुपए की बनती है 10000 रुपए और 5 लाख रुपए की बनेगी 7500 रुपए। तो आपको 5 लाख रुपए की 7500 रुपए की ज़कात अदा करनी है जनवरी 2021 से लेकर 2022 तक। मुदस्सिर अहमद भट्ट बहलगाम से, उश्र किन लोगों को देना दुरुस्त है? जवाब यह है कि जो ज़कात के मुस्तहिक हैं उन्हीं को उश्र लेना भी उन्हीं को उश्र देना भी दुरुस्त है, यानी मफलूकुल हाल। कुरान करीम में इन्नमा सदकातु लिल फकरा वल मसाकिन वल आमिन अलैहा, सदका और ज़कात जो है वो फकरा और मिस्कीनों को दिया जाए, वही उसके मुस्तहिक हैं। परफ्यूम और सैनिटाइजर में अल्कोहल होता है, यहाँ तक कि मसाजिद में सफरी किया जाता है। जवाब यह है, अल्कोहल की दो किस्में हैं, एक अल्कोहल वो है जो हराम भी है और नापाक भी है, और एक अल्कोहल वो है जिसका पीना तो हराम है लेकिन लगाना नापाक नहीं है। स्प्रे में और इस तरह से परफ्यूम्स में जो अल्कोहल इस्तेमाल होता है वो अल्कोहल वही वाला अल्कोहल है जो नापाक नहीं होता है, हाँ उसका पीना जो है वो हराम है क्योंकि पीना नशा है। तो लिहाजा अल्कोहल की जो किस्में परफ्यूम्स में और इसी तरह से सैनिटाइजर में इस्तेमाल होती हैं या स्प्रे में इस्तेमाल होती है उसके इस्तेमाल करने में कोई मजाक़ा नहीं है। दानिश खानियार श्रीनगर से सवाल करते हैं, आजकल नौजवानों में नाजायज ताल्लुकात बहुत ज़्यादा आम हैं, उनको रमज़ान में फ़ोन पर बात करना किस हद तक जायज़ है? जवाब उसका यह है कि नाजायज ताल्लुकात ही जुर्म है, इसका ताल्लुक रमज़ान और गैर रमज़ान से नहीं है और यह आज के जवानों का संगीन और अहम तरीन मसला है, और इसी नाजायज ताल्लुकात के नतीजे में उनकी जिंदगियां तबाह हो जाती हैं। याद रखें, जो नौजवान लड़का हो या लड़की नाजायज ताल्लुकात में मुब्तला फंस गया, यकीन जानना चाहिए उसका दीन भी तबाह हो जाएगा, सेहत भी बर्बाद होगी, उसका मुस्तकबिल भी खराब हो जाएगा, उसकी तालीम भी मुतासिर होगी, यानी वो किसी भी काबिल नहीं रहेगा। इस बात के खतरा पैदा हो जाते हैं जब नाजायज ताल्लुकात में इंसान फंस जाता है। आज के जवानों के लिए जो चंद मुश्किल तरीन चैलेंज है जिनसे उनको निमटना है उनमें एक यही कि माशरे में ये जो इख्तलात हो गया है मर्द और ज़न का और लड़कों और लड़कियों का आपस में मिलना जुलना जो है वो स्कूलों में, कॉलेजों में, ट्यूशन सेंटरों में, अस्पतालों में, दफ्तरों में, मॉल्स में, हर जगह जो है मुझे, और ये मगरबी कल्चर जो लड़कों और लड़कियों का इख्तलात है उसके नतीजे में जैसे मगरब वालों के यहाँ पाक दामन लड़का और लड़की मिलना उनका नायाब हो गया, उनके यहाँ तसव्वुर भी नहीं रहा पाक दामन होना कोई चीज़ है, वही अंजाम यहां भी होगा। बहरहाल मगरब वालों को उनकी ये बेहयाई मुबारक हो। यहां का नौजवान उसके लिए सबसे बड़ा अहम तरीन काम यह है कि वह अपनी जवानी को बचाए इनका नाजायज ताल्लुकात से, और इन नाजायज ताल्लुकात से बचने के लिए अपने आप से लड़ना होगा। और ये कुरान तो अल्लाह ताला कहते हैं कुल्ली मुमिनीन यहुद्दू मिन अबसारिहिम, ईमान वालों से क्या अपनी निगाहें भी नीचे कर लें, सड़क पर चलते हुए अगर सामने से औरत आ रही है तो निगाहें नीचे करने का अल्लाह ने हुक्म दिया। जो दीन इतना हसास है जिनसी बेरारवी के सिलसिले में, वो दीन कहां इजाजत देगा कि लड़के और लड़कियां जो है वो आपस में ताल्लुकात भी जोड़ें और फिर ताल्लुकात जोड़ते जोड़ते आखिरी हुदूद तक पहुंचे और उसके बाद फिर गलियों गलियों में एबॉर्शन होने लगे और कोचिंग से गलियों गलियों में बदकारियां होने लगे। चुनौती जो सूरत हाल है वो होटलों में, कैफ्टेरियाओं में, सड़कों पर, सियाती मकाम पर, हत्ता कि हाउस बोटों के अंदर जो जो कुछ होता है वो सबके सामने है, उसमें सबके सामने आज
जो लोग उस माहौल के अंदर हैं वो समझ सकते हैं कि नौबत कहां। 12 नौजवान लड़कों को चाहिए कि वो अपनी हिफाजत करें। जिन चंद चीजों से हिफाजत करना बहुत अहम है और वो मुश्किल है, उनमें से यही है लड़कों और लड़कियों के गलत और नाजायज ताल्लुकात। और मजीद जुल्म ये है कि कुछ लोग इसको फैलाने के लिए कुरान की आयतों का भी इस्तेमाल कर रहे हैं। चाहे अभी कुछ दिनों पहले मैंने सुना कि कुछ लोग कहते थे कुरान ने कहा वल मुमिनून वल मुमिनात बादुम औलिया बाद, मोमिन मर्द मोमिन औरतें आपस में एक दूसरे के दोस्त हैं, लिहाजा लड़कों के साथ दोस्ती और लड़कियों के साथ दोस्तियां, बॉयफ्रेंड और गर्लफ्रेंड बनाने में कोई हर्ज नहीं है। यह है अपनी बदकारियों को हलाल बनाने के लिए कुरान का इस्तेमाल। बदतरीन है वो लोग कि जो कुरान जो पाकिजगी की तालीम देने वाला है उसको इस्तेमाल कर रहे हैं अपनी बदकारियां फैलाने के लिए, और तहरीम का शिकार है वो लोग। बहरहाल नौजवान लड़के अपनी जवानी को बर्बाद होने से बचाएं, और ये आज के जमाने में आसान नहीं है, मुश्किल है, और कामयाब है वो जवान कि जो अपने आप को बचा करके दिखाए। रमजान फोन पर रमजान के अलावा भी बात करना जुर्म, और रमजान के अंदर भी दरअसल ताल्लुका जोड़ना ही जुर्म है। कुरान करीम ने तो अजवाज मुतहरात को हुक्म दिया था क्या कि अगर तुमसे कोई नामहरम मर्द बात करने लगे तो करख्त लहजे में उसे बात करना, ताकि उनके दिलों में जो बुराई तुम्हारी तरफ आने वाली हो वो ना आने पाए। अजवाज मुतहरात के लिए हुक्म, तब दुनिया के आम औरतों के लिए बदल गया औला हुक्म यही है। बहरहाल ये ताल्लुकात, ये रिलेशन, ये अफेयर्स, ये तमाम के तमाम जुर्म है, संगीन जुर्म है, और इस्लाम हरगिज उसको बर्दाश्त नहीं कर सकता। आज की करप्ट सोसाइटियों में, आज की बदकारियों में डूबी हुई सोसाइटियों में, आज में जिनाकारी को जुर्म के खाते से निकालने वाली सोसाइटियों में ये बातें हजम होने वाली नहीं है। लेकिन इस्लाम इस्लाम है और इस्लाम यही रहेगा, लोगों को हजम हो या ना हो। और जब बदकारियां फैलेंगे तो अल्लाह का अजाब आएगा, और अल्लाह का अजाब जब सफाई कर देता है बाद में लोग, इस वक्त सैनिटाइजर, इस वक्त जो है कोविड की वजह से तमाम वो क्लब बंद हो चुके हैं जिन क्लबों में ये सारे गंदे काम हुआ करते थे, जिनको लोग गंदा मानने को भी तैयार नहीं, खुसूसन वो लिबरल जहन के लोग, वो खुसूसन वो लोग जो मॉडर्न बन करके सोसाइटी को बर्बाद करना चाहते हैं, उनके लिए कुरान का ऐलान है वइदा क़ील लहुम ला तुफ़सिदू फिल अर्द, जब उनसे कहा जाता है ये गड़बड़े मत फंसाओ, वो कहते हैं इन्नमा नहनु मुस्लिहून, हम तो लोगों को आगे बढ़ा रहे हैं, हम तो तरक्की दिलवा रहे हैं। बहरहाल नाजायज ताल्लुकात संगीन जुर्म है, रमजान में भी, रमजान के अलावा भी। मोहम्मद लुकमान लगारी साहब सवाल करते हैं रहीम यार खान पाकिस्तान से, फरमाते हैं क्या मदारिस को फितराना देना जायज़ है जबकि उशर भी उन्हीं को दिया जाता है। जवाब है जिन मदारिस में ज़कात उशर और फितर अदा करने का ठीक इस्लामी उसूलों के मुताबिक निज़ाम है वहाँ ये सारी चीज़ें दी जा सकती हैं, और जिन मदारिस में इसके इन तीनों चीज़ों के ठीक तरह से खर्च करने का निज़ाम नहीं है वहाँ परहेज करना चाहिए। और ये मदारिस वालों की जिम्मेदारी है कि जब वो ज़कात और उशर और सदका फितर लेते हैं तो ठीक तरह से अदा करें। सदका फितर के लिए कोशिशें की जानी चाहिए कि वो ईद से पहले पहले उस मुस्तहिक आदमी तक पहुंच जाए जिसको वो इस्तेमाल करना है। अल्ताफ हुसैन डार गाजियाबाद से कहते हैं अगर हम कोई फर्ज नमाज अलग से यानी अकेले पढ़ें तो क्या इस सूरत में पहली दो रकातों में जहरी खिरात कर सकते हैं? जवाब है फजर मगरिब और इशा की नमाज में जहरी खिरात कर सकते हैं, अकेली नमाज पढ़ रहे हो तब भी जहरी खिरात कर सकते हैं। फैजानुद्दीन बांडीपुर से सवाल करते हैं अगर एक शख्स हर काम करता है लेकिन नमाज नहीं पढ़ता क्या ये शख्स जन्नत में जाएगा? दुनिया में हमें हक नहीं है किसी के जन्नत और जहन्नम में जाने का फैसला सुना है। हाँ अलबत्त हम ये कह सकते हैं कि हर नेक काम करने के बाद उन नेक कामों को उसको अजर मिलेगा, और नमाज छोड़ने पर जो सजा लगने वाली है वो सजा लगेगी। जैसे एक इंसान नमाज पढ़ रहा है लेकिन दूसरे गुनाह का काम करता है तो नमाज पढ़ने का सवाब होगा, जुर्म करने का सजा लगेगी। इसी तरह से अगर कोई इंसान दूसरा नेकी का काम तो कर रहा है लेकिन नमाज नहीं पढ़ता है तो नेकी के काम पर अल्लाह की तरफ से अजर मिलेगा और नमाज छोड़ने पर उसको सजा लगेगी। एक इंसान बीमार हो गया, ये बीमार होने की वजह से डॉक्टर ने दवाई दी, दवाई असर कर रही है, इधर से बदपरहेजी की, बदपरहेजी की वजह से दवाई का असर खत्म हो गया। बहरहाल जैसे नमाज पढ़ना एक फर्ज है इसी तरह से गरीब की मदद करना भी एक फरीजा है। एक आदमी ने गरीब की मदद की नमाज नहीं पढ़ी तो गरीब को मदद करने का सवाब जरूर मिलेगा लेकिन नमाज छोड़ने का जुर्म होगा। और एक इंसान जो है वह नमाज पढ़ रहा है मगर उधर से रिश्वत ले रहा है, नमाज पढ़ने का सवाब मिलेगा, रिश्वत लेने का संगीन जुर्म वो कर रहा है उसकी सजा लगेगी। बहरहाल कौन आदमी जन्नत में जाएगा कौन आदमी जहन्नम में जाएगा ये तो अल्लाह ताला शानो फैसला करते हैं। अल्लाह जल्ला शानो शिर्क के अलावा हर गुनाह माफ करते हैं, कर सकते हैं। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्नल्लाह ला यग़फिर अन युशरका बिही व यग़फिरु मा दून ज़ालिक लिमन यशा, अल्लाह शिर्क को तो माफ नहीं करेंगे इसके अलावा बाकी तमाम गुनाह माफ कर सकते हैं। शेख यूनुस साहब टंगमरा से सवाल करते हैं अगर घर में कमाने वाला बाप भाई मौजूद हो लेकिन उसके बावजूद भी बेटी की कमाई पर उनकी नजर है ये किस हद तक ठीक है? पहली बात यह है कि बेटी की कमाई किस चीज की है।
अगर बेटी बिला जरूरत के मुलाजमतें कर रही है दफ्तरों में, तो ये मुलाजमत करना ही सवाल निशान है कि उसको जरूरत क्या है मुलाजमत कमाई के लिए निकलने की। जब घर में तमाम लोगों के पास कमाई है तो बेटी को कमाने के लिए निकलने की मजबूरी क्या है? ये सिर्फ मगरब की नकाली है और माशरे की गलत ट्रेंड, और इसके अलावा कुछ नहीं है। दरअसल औरतों को कमाने के लिए निकलना ये इस्लाम ने माना है। इस्लाम ये चाहता है औरतें अपने घरों में रहें और अपने घरों में रह करके खुश रहें, और उनकी सारी कमाई और तकाजे जो है वो मर्दों के कंधों पर है। अब अगर खातून कमा रही है तो कमाई बहरहाल उसकी है ना, उसकी कमाई हुई दौलत, उसकी कमाई हुई कमाया हुआ पैसा, चाहे वो किस तरह से उसने कमाया, जायज जरिए से कमाया ना जायज जरिए से, गुनाह करके कमाया या बेघर पर्दा के क्या हालत में कमाया, बेपर्दगी की हालत में कमाया, जायज जगह पर मुलाजमत की है या गंदी जगह पर मुलाजमत की है, जिनसी हिरासमेंट के माहौल में उसने मुलाजमत की है या तरह तरह की जिनसी हिरासमेंटों का सामना करते करते वो मुलाजमत कर रही है, वो फैशनों के साथ ड्यूटियां दे रही है या सादा बन करके वो मजबूर होकर के करे, वो लोगों के घरों के बर्तन धो करके पैसा कमा रहे, जो भी कमाई उसका सरिया है तो उसका साथ कमा, लेकिन बहरहाल उसकी कमाई उसकी है, न किसी न उसके बाप को, न उसके भाई को, न उसके शौहर को, न उसके बेटे, किसी को भी उसका पैसा उससे लेने की इजाजत नहीं है और न उस पर ललचाई हुई नजरें रखनी चाहिए। हाँ, वो अपनी रजामंदी से खुद अपने वालदेन पर, अपने भाइयों, अपनी बहनों, अपने शौहर, अपनी औलाद पर अपना पैसा खर्च करना चाहे तो कर सकती है। मीर नासिर हैदरपुरा से सवाल करते हैं, क्या बहू के लिए जायज है कि वो शौहर के भाई या शौहर के बाप के सामने बैठे? जवाब यह है कि बैठना जायज तो है, मगर साथ में ये भी समझना है कि हमारे घरों का जो निजाम है ये निजाम खालिस इस्लामी निजाम नहीं है। घरों का निजाम जो इस्लाम ने बनाया वो ये कि एक औरत को अपने शौहर का पर्दा नहीं है, अपने खुसर का पर्दा नहीं है, अपनी सास से पर्दा नहीं है, लेकिन देवर से पर्दा है। और देवर के मुताबिक अल्लाह के नबी ने फरमाया देवर तो मौत है, यानी गोया देवर के साथ अटैचमेंट होने के बहुत ज्यादा खतरा है क्योंकि वो घर के अंदर है। इसलिए अव्वलन तो बेतकल्लुफ अपने देवर के सामने बैठना भी नहीं चाहिए, और देवरों को भी चाहिए कि अपनी भाभियों का एहतराम करें और वो फासले रखें, और फासला रखने के साथ साथ अगर के मजबूरन किसी एक जगह बैठना पड़ रहा हो तो इतने एहतियात के साथ बैठें कि दोनों महसूस कर रहे हों कि मैं उनकी तरफ से मोहतात हूं और वह मेरी तरफ से मोहतात हूं, वरना असल हुक्म तो यह है कि देवर और बहू ये एक जगह जमा ही ना हो, और अगर मुश्तरका घर में एक जगह जमा हो रहे हो तो जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके अपनी आंखों का और अपने रवैये का सुधार रखें। मीर तजम्मुल गौहर चाडोरा, अगर किसी शख्स का दादा हयात हो और बाप इंतकाल हो जाए तो क्या यतीम वरासत से महरूम हो जाता है? जवाब यह कि हां, यतीम पोता अपने दादा की वरासत से एक हालत में महरूम हो जाता है और 20-22 हालतों में वरासत पा लेता है। जिस हालत में महरूम होने का खतरा है उस हालत में दादा की जिम्मेदारी है, उस दादा जान की जिम्मेदारी है कि वह अपनी जिंदगी में इस यतीम पोते के लिए कोई चाराजोई करके जाए, और चाराजोई करने के लिए उसे किसी आलिम से मिलना होगा, उससे पूछे वो कि साहब मेरा बेटा मर चुका है, इस मेरे बेटे मरे हुए बेटे की औलादें मौजूद है, यतीम बच्चे हैं, उन यतीम बच्चों को उनके बाप की तरफ से तो कोई वरासत मिली नहीं क्योंकि उनके बाप की कोई वरासत थी ही नहीं, या वो मेरे साथ रहता था, अब मेरे मरने के बाद मैंने सुना है मेरे बच्चों को, बच्चों के बच्चों को कुछ मिलने वाला नहीं है, मुझे हल बताइए कि मैं इन बच्चों को कुछ पहुंचा सकूं, तो शरीयत जानने वाला उनको बताएगा या तो हिबा का तरीका बताएगा या वसीयत का तरीका बताएगा, और हिबा और वसीयत का की कार्रवाई मुकम्मल करके अदालती कार्रवाई और बरादरी के तमाम लोगों को बाखबर करके फिर इस दादा की दुनिया से रुख्सत होना चाहिए। अगर दादा ने यह जुर्म ये गलती की और उसने न इन यतीम पोतों के नाम वसीयत की, न इन यतीम पोतों को कोई चीज हिबा की, और आगे चलकर के यतीम पोते अगर वरासत से महरूम हो गए तो मुजरिम वो दादा होगा और दादे के साथ साथ उसके औलादे मुजरिम होगी। बहरहाल एक खास हालत है जिस खास हालत में यतीम पोते वरासत से महरूम हो जाते हैं, और उसका हल इस्लाम ने निकाला है कि दादे के कंधों पर जिम्मेदारी डाल दी है, और मुआशरे के तमाम लोगों को दादा को समझाएं कि देखो तुम्हारे मरने के बाद यतीम पोते जो है वो वरासत से महरूम हो जाएंगे, इसलिए तुम्हारे कंधों पर जिम्मेदारी इस्लाम ने डाली है। और ये दादा अच्छी तरह से समझे कि ये दादा इस वक्त उस जगह बैठा हुआ है जिस जगह हजरत ख्वाजा अब्दुल मुत्तलिब जो जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा मोहतरम थे, और ये यतीम पोता जो है ये इस वक्त उस जगह पर है जहां जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस थी। मोहम्मद रसूलुल्लाह यतीम है, उन्होंने अपने वालिद को देखा भी नहीं, हजरत ख्वाजा अब्दुल्ला की वफात हो चुकी थी, और उसके बाद फिर हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी वालदा के साथ 6 साल की उम्र तक रहे, फिर 6 साल की उम्र में उनकी वफात हो गई। इसके बाद जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो मुबारक बचपन 6 साल के बाद से लेकर 8 साल की उम्र तक उनके दादा अब्दुल मुत्तलिब की ज़ेर-ए-कफ़ालत गुजरा है। ये दादा अपने आप को समझे कि मैं अब्दुल मुत्तलिब की जगह हूँ,
और ये मेरा पोता जो है उस जगह जिस जगह कभी मोहम्मद रसूलुल्लाह थे। फिर अब्दुल मुत्तलिब ने ये मोहम्मद रसूलुल्लाह मोहब्बत के साथ अबू तालिब के हवाले कर दिया कि देखो ये मेरे अब्दुल्ला की निशानी है, मैं तुम्हारे हवाले कर देता हूं। चाहे अबू तालिब ने हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश और कफालत अपने बेटों के साथ से ज्यादा मोहब्बतों के साथ की है। तो दादा को दादा बनना है शफीक दादा और चचाओं को शफीक चचा बनना है ताकि यतीम पोते आहें भर भर करके ऐसा ना हो कि उनकी दुनिया और आखिरत तबाह कर दें। यतीम पोते की आह आसमानों को चीर देती है और उन घरों को तबाह करके रख देती है जिन घरों में इन यतीम पोतों को धक्के दिए जाते हैं और जिनकी वरासतें खाई जाती हैं। अल्लाह हिफाजत फरमाए। क्या गवर्नमेंट की दी हुई सब्सिडी में सूद के जुमरे में आती है? जवाब है कि गवर्नमेंट की तरफ से जो सब्सिडियां हैं वो सूद में नहीं आती हैं। यहां जिस तरीके जिस तर पर मुख्तलिफ खेल खेले जाते हैं क्या वो जुआ में शुमार होते हैं? खेलों की कुछ शक्लें वो हैं कि जिसमें जुआ है और खेलों की कुछ शक्लें वो है जिसमें जुआ नहीं है। लिहाजा दोनों शक्लें अलग अलग करके जब पूछी जाएंगे उस वक्त इंसान समझा सकता है कि ये जायज है और ये नाजायज है। अगला सवाल उन्होंने पूछा है तावीजों की शक्ल में किए गए बुरे जादू का तोड़ कैसे किया जाए? पहली बात यह है किसी को जरर पहुंचाने के लिए तावीज करना जादू करना संगीन तरीन गुना है, बदतरीन गुना है, बल्कि कुफर का खतरा है ऐसे इंसानों के हक में। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने संगीन इबादतें इरशाद फरमाई हैं जादू करने वालों के मुतालिक। इसलिए जो लोग दूसरों को तकलीफ पहुंचाने के लिए तावीज करें, गंडे करें, दुख पहुंचाएं, वो मबहूस तरीन लोग हैं, लानतों के मुस्तहिक हैं जो किसी को तकलीफ पहुंचाते हो। अलबत्ता खुदा ना खास्ता अगर किसी पर तावीज किया जा रहा है या किया गया हो तो इसका इलाज कुरान करीम की वो आयतें जो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम पर नाजिली भी हुई थी इसीलिए ताकि आपके जादू का इजाला किया जा सके। चुनाचे जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर एक यहूदी ने जब जादू किया था और उसके असरात आप पर महसूस किए गए थे तो उस वक्त सूरह फलक सूरह नास उतारी गई थी और सूरह फलक सूरह नास ही की वजह से आपके जादू के असरात खत्म हो गए थे। पिछले 200-300 साल से हमारे बुजुर्गों की तरतीब दी हुई एक छोटी सी किताब है जिसको हम कहते हैं मंजिल, उसमें कुरान करीम की वो तमाम आयात जमा कर दी गई हैं जो आयात आसेब जादू बदनजरी नजरबाद वगैरह की परेशानियों का इलाज हैं। वो मंजिल पढ़ी जानी चाहिए और इसके साथ साथ ही जो दीनदार हजरात अमल का काम करते हैं और इन जादू और इस तरह की दूसरी खराबियों का इलाज करते हैं उनसे अपना इलाज कराना चाहिए। सवाल किया जा रहा है मेरे वालिदैन का इंतकाल हो गया क्या मैं उनके बदले में उमरा कर सकता हूं? जवाब है यकीनन कर सकते हैं। एक खातून ने जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुज़दलफा के मैदान में यह सवाल हुआ है जब अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम खुद उमरा फरमा रहे थे तो उमरा करते हुए मुज़दलफा के मैदान में थे। हदीस की किताबों में आता है कि एक औरत कबीला खसअम की उन्होंने आकर हुजूर से सवाल किया या रसूल अल्लाह मेरे वालिद बुढ़ापे को पहुंच गए हैं और हज उनका फर्ज हो गया है क्या मैं उनकी तरफ से हज कर सकता हूं? तो आप अलैहिस्सलाम फरमाए जरूर। आपने जो इरशाद फरमाया था वो आपने फरमाया था अगर तेरे वालिद पर किसी का कर्जा हो और तू अदा करेगी तो क्या कर्जा अदा हो जाएगा? उसने अर्ज किया या रसूल अदा हो जाएगा। आपने फरमाया तो तुम्हारे वालिद का हज भी अदा होगा अगर तुमने उनकी तरफ से हज अदा किया। ये औरत कबीला खसाम की थी। एक दूसरी औरत ने जो कबीला जुहैमा की थी उस औरत ने भी यही सवाल किया मगर उसने कहा या रसूल मेरी वालदा पर हज फर्ज हुआ है अगर मैं उसकी तरफ से हज करूंगी तो अदा हो जाएगा या नहीं। इसी तरह से एक मर्द ने सवाल किया था या रसूल मेरी वालदा पर हज फर्ज, गरज ये कि हज बदल दूसरी की तरफ से किया जा सकता है, उमरा भी दूसरों की तरफ से किया जा सकता है। हमारे बुजुर्गों में वैसा बकसरत ये मामूल रहा है कि वो दूसरों की तरफ से उमरे किया करते थे। चुनाचे हमारे बुजुर्गों में से हजरत मौलाना हजरत शेख मौलाना जकरिया साहब नवरल्ला बरकतहू ने अपने हालात में खुद लिखा है कि मेरे दोस्तों और मुहिबों और मेरे मुतालिकीन शागिर्दों और मुरीदों ने अब तक मेरी तरफ से जो उमरे किए हैं उनकी तादाद 1,00,000 हो चुकी है। बहरहाल वालदेन की तरफ से उमरा करना बिल्कुल दुरुस्त है। क्या हज हर उम्मती पर फर्ज है? अगर किसी पर हज फर्ज हो तो क्या उसे पहले अपने वालिदैन की तरफ हज का? जवाब है कि जब हज खुद पर फर्ज हो चुका है तो अपना हज अदा करना जरूरी है, अपना हज अदा करना जरूरी है। और अगर वालिदैन की तरफ से बाद में हज फर्ज अदा करें हज बदल तो और अगर वालिदैन पर अलग से हज फर्ज है तो वालिदैन की जिम्मेदारी है कि वो अपना हज करें और बेटे पर फर्ज है तो बेटे की जिम्मेदारी की वह हज अदा करें। इनायतुल्लाह साहब पूर्ण से सवाल कर रहे हैं। सवाल का खुलासा यह है कि रविये जिमार करते वक्त यानी मीना में शैतान को कंकर मारते वक्त उनकी हालत यह थी कि वो उन पर गुसल फर्ज हो चुका था और उसी हालत में उन्होंने रमी की है तो जवाब है कि वो रमी अदा हो चुकी है। रमी करने के लिए वजू बावजू होना और बागुसल होना शर्त नहीं है। बेवजू बेगुसल होने की हालत में अगर किसी ने रमी की है तो रमी अदा हो चुकी है।
क्या हर फर्ज नमाज के साथ एक जायद नमाज फर्ज कजाए उमरी पढ़ सकते हैं? जवाब, यकीनन पढ़ सकते हैं और बहुत अच्छा अमल है। अलबत्ता सुन्नतों के बजाय कजा नहीं पढ़नी चाहिए, सुन्नतें पढ़नी चाहिए। हाँ, तहज्जुद के वक्त में आप कजाए उमरी पढ़ें, तहज्जुद के सवाब भी मिलेगा और कजाए उमरी का भी। इसी तरह से अवाबीन के वक्त में कजाए उमरी पढ़ें, अवाबीन का सवाब भी मिलेगा और इसी तरह से इशराक के वक्त में आप इशराक की नमाज पढ़ें, इशराक की नमाज के वक्त में कजाए उमरी पढ़ें, इशराक का सवाब भी मिलेगा कजब। लेकिन जो सुनन रवातिब है, मतलब फजर से पहले दो सुनतें, जोहर से पहले चार सुनतें, जोहर के बाद दो सुनतें और मगरिब के बाद दो सुनतें, इशा बाद दो सुनतें, इनकी जगहों पर कजाए उमरी नहीं पढ़नी। जावेद अहमद बट साहब बौंजवा किश्तवाड़ से सवाल करते हैं, आजकल मोबाइलों में पावर बैंक के नाम से एक ऐप है जिसमें लोग पैसा लगा रहे हैं और वह फी घंटे के हिसाब से कुछ पैसा वापस देता है। यहां से पैसा कम लगाया गया, वहां से पैसा कुछ ज्यादा आ गया, ये सूद में है और सूद लेना बिल्कुल जायज नहीं। जाहिद अहमद मोहन कंगन से है, जो आदमी दुनिया में रहकर हर नेक काम करता है, अल्लाह को राजी कर लेता है, हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम के तरीकों के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारता है, तो मरने के बाद अल्लाह ताला उसको जन्नत के होरे अता फरमाएंगे? यकीनन अगर ये जन्नत का मुस्तहिक हुआ तो जन्नत में अल्लाह ताला उसको होरे अता फरमाएंगे। इनका सवाल यह है, अब मुझे मालूम यह करना है कि मर्दों को होरे मिलेंगी तो औरतों को क्या मिलेगा? तो जवाब यह है कि औरतों को सबसे बड़ी नेमत उनका शौहर है। औरत के लिए फख्र, फख्र की चीज, इज्जत की चीज यह है कि वह अपने एक शौहर से वाबस्ता हो, वह दूसरे मर्द के साथ वाबस्ता ना हो। और मर्द के लिए यह ऐब नहीं है कि उसके निकाह में कई कई औरतें आएं। औरत के लिए संगीन ऐब है, उसकी फितरत के भी खिलाफ है ये कि वो बैत वक्त कई कई मर्दों के साथ अटैच रहे। इसलिए जब औरत जन्नत में होगी तो वह अपने शौहर के अलावा पाक दामन हालत में, वहां पाक दामनी क्या और जहनी और फिक्री और जिस्मानी एतबार से पाक दामनी का आलम यह होगा कि उसको चाहत ही नहीं होगी अपने मर्द के अलावा किसी और की तरफ माइल होने की। और वो जो औरत मर्दों को हूरें मिलेंगी, ये जन्नत, ये दुनियावी खातून जो है वो उन औरतों की, उन हूरों की सरबराह होगी। बहरहाल मर्दों के लिए हूरें हैं, औरतों के लिए अलग से हूरें नहीं है। औरतों के लिए उतना अपना शौहर ही काफी है और यकीनन वो उससे उनकी मुकम्मल जहनी तस्कीन होगी, वो किसी और के मुतलाशी नहीं होंगे। वैसे ये सवाल सरासर गैर जरूरी है और इस तरह के सवाल जो है ये एक ऐबा से सिर्फ जहनी अय्याशी है, इसके अलावा और कुछ नहीं। मोहम्मद वसीम परे हाजिन बाणीपुरा से सवाल करते हैं, अगर कोई बाप अपनी औलाद के साथ अक्सर लड़ता रहता है तो उसकी औलाद को क्या करना चाहिए? जवाब यह है कि इस बाप को अपना सुधार करना चाहिए। जब बाप अपनी औलाद के साथ अक्सर लड़ता रहता है तो उस वक्त औलाद को समझना चाहिए हमारे बाप के अंदर अगर ये लड़ने की आदत इतनी पुख्ता है कि इसमें तब्दीली नहीं आनी है तो उनको कोशिश ये करनी चाहिए कि वो बाप के सामने ना लगे, हर वक्त बाप से अलग रहें, दूर रहें, अलबत्ता बाप के हुकूक अदा करते रहें, वो नौबत ही ना आने पाए कि बाप उनसे लड़े। अगर किसी का मिजाज ही इसी किस्म का है और सुधार आने की तवक्को नहीं है तो फिर औलाद को यकतरफा तौर पर अपना रवैया ठीक करना है और जो है वो लड़ना शुरू कर दे तो यहां यकतरफा तौर पर खामोशी इख्तियार करनी है, बल्कि यूं समझना चाहिए कि अगर किसी घर में खुदा न खास्ता कोई दिमागी पागल हो और वो हर एक से लड़ता रहता हो तो वहां सारे घर वाले जो है वो आंखें बंद करेंगे और उसे उलझेंगे नहीं, ये समझ करके कि तो पागल इंसान है। इसी तरह से अगर किसी घर का बड़ा मिजाज या एतबार से ऐसा है कि वो लड़ता रहता है तो औलाद को सुधार की कोशिश, और अगर सुधार कामयाब नहीं तो यकतरफा तौर पर यहां से लड़ने वाले ना बने। लड़ाई के जवाब में लड़ाई नहीं, लड़ाई के जवाब में अखलाक बरतें और बाप का सामना कम से कम करें, बस उसके तकाजे पूरे करते रहें, उसके जुरिया पूरी करते रहें, उसके सामने बैठना छोड़ दें, उससे उलझना छोड़ दें और उससे उसके आर उसकी बात का आर्ग्यू करना छोड़ दें और हो सके तो अपने माशी सिलसिला भी अलग कर लें। चोला एक साथ रहे कोई मुजाहरा नहीं, और अगर चोला भी अलग हो जाता हो तो बहुत अच्छा है। अलबत्ता ऐसे शख्स की बीवी को बहरहाल अपने शौहर की वो बदमिजाजी और बुरा रवैया झेलना होगा और हो सकता है उसी झेलने के नतीजे में अल्लाह ताला शानो आखिरत में उसको बहुत बड़ा अजर अदा करेंगे। और इसके साथ साथ ये भी सोचना चाहिए इस लड़ने वाले बाप को कि अगर मेरी बीवी मुझसे दूर हो गई और मेरी औलाद ने मुझे बढ़ापे में छोड़ दिया मेरे बुरे मिजाज की वजह से तो आखिरी उम्र मेरी सिसत सकता पर मरेगी, उस वक्त मुझे कोई पूछने वाला नहीं है, इसलिए अपना मिजाज सही कर लेना चाहिए। अगर महल्ले की मस्जिद मुकम्मल कोई इमाम न हो तो क्या कोई आम आदमी भी इमामा कर सकता है? जवाब है, यहां अलमिया है मस्जिद वालों के लिए कि मस्जिद खड़ी कर दी, इमाम नहीं है तो फिर और इंतजाम वाले क्या कर रहे हैं, इसलिए मस्जिद वालों की जिम्मेदारी है इमाम का इंतजाम करें, इमाम का इंतजाम करें, इसमें कोताही बिल्कुल नहीं। और अगर इमाम वक्त पर ना आ सके फिर कोई भी आपकी नमाज पढ़ा सकता है, यहां तक कि अगर किसी को सिर्फ एक सूरत याद हो कुल हुवल्लाह शरीफ वह भी नमाज पढ़ा सकता है। अगर मस्जिद में ऐसे लोग हैं जिन तमाम लोगों को सिर्फ एक सूरत याद है
तो वो अलग अलग नमाज में पढ़े वह जमात कर लें, और जिसको सिर्फ एक सूरत याद है वही इमाम बने, वह हर रकात के अंदर अलहमदु और उसके बाद फिर कुलवला पढ़े। जहरी नमाज हो तब और सीरी नमाज हो तब, मगर जमात के साथ नमाज अदा करें। साकिब सोफी साहब सवाल करते हैं, हमारे महल्ले में 2 साल तक मस्जिद तामीर हो रही थी, उस वक्त हमने मस्जिद के मुतसिल टीन का शेड बनाया था, जब मस्जिद मुकम्मल हो गई तो हम मस्जिद में दाखिल हो गए, टीन का शेड हटाया गया, अब उस जगह जहां टीन का शेड था वहां लोग वहां से गुजरते हैं, क्या वो जमीन का टुकड़ा मस्जिद बन गया है? जवाब है कि वो मस्जिद का नहीं बना है, और वहां से गुजरना और चलना फिरना बिल्कुल जायज है। सैयद तारिक शाह साहब करालपुरा से, अगर किसी के यहाँ कोई इंतकाल कर जाए फिर ताजियत के लिए लोग जाते हैं और अपने साथ कुछ रोटियां फल वगैरह की पेटियां ले जाते हैं, फिर घर के मालिक उनको लाने वालों के नाम लिखा जाता है, जवाब यह है किसी के यहाँ ताजियत में जाएं या किसी के यहाँ खुशी मुबारकबाद देने के लिए जाएं? जब आप कोई चीज लेकर के जा रहे हैं तो या तो ये कर्जा है या ये हदिया है। अगर ये कर्जा है, अगर ये कर्जा है तो क्या वो शख्स आपसे कहता है कि हमें बतौर कर्जे की ये चीज दे दो? और क्या वो आदमी समझता है कि ये चीज मेरे पास लाई जा रही है, मुझे कर्जा अदा करना है? जाहिर है जब देते वक्त कर्जे की नीयत नहीं, ना अल्फाज हैं, ना लेते वक्त कर्ज के तौर पर लिया जा रहा है, तो ये कर्जा नहीं है। फिर अगर कर्जा नहीं है, फिर आपकी तरफ से ये ताबुन है, आपकी तरफ से ये तोहफा है, ये बख्शाइश है। अगर ये दसबूस है, ये बख्शाइश है, तोहफा है, तो लिख कर रखने का क्या मतलब है? दरअसल ये सिलसिला, इस सिलसिले को दुरुस्त करना बहुत ज्यादा जरूरी है, और वह दुरुस्त करना यह है कि चीजें लेकर जाने वाले नियत ठीक कर लें कि हमारी तरफ से ये उनके लिए ताबुन है, हमारी तरफ से उनके लिए ये हदिया है, ये बख्शाइश है, हम इनसे कोई मुआवजे के तलबगार नहीं है, आइंदा जब हमारे यहां इस तरह का मसला होगा, ये लोग हमारे यहां आए तो बहुत अच्छा, खाली हाथ आए तो हमें कोई गिला ना होगा, तोहफा न लाए तो हमें कोई गिला ना होगा, और तोहफा लेने वाला शख्स भी अच्छी तरह से समझे कि ये मेरे तोहफा के तौर पर ले रहा हूं, जिस वक्त इनके यहां कोई तकलीफ होगी या इनके यहां कोई ताजियत होगी मैं कोई चीज लेकर जाऊंगा तो ठीक, और खाली हाथ जाऊंगा तब भी ठीक है। अगर ये मिजाज बनता है तो फिर ये लेने देने का सिलसिला सही है, वरना हमारे कश्मीर के माशरे में ये जो दसबोस और गुलबियोट और ये इस नाम से जो चीजें लेने और देने का है, ये काबिल इस्लाह चीज है, इसको दुरुस्त किया जाना चाहिए। सबसे बेहतर यह है कि सिलसिला खत्म कर लिया जाए, लेकिन चूंकि माशरे में रहना है इसलिए हम दूसरे से ली हुई चीजें आज अगर इनकार करेंगे तो लोग कहेंगे कि जब लेने का वक्त है तब तो ली, आज जब हम देने का वक्त है तो आज हमें दीन बताया जाए कि हमारी तरफ से हदिया है, ना नोट करने की जरूरत है, ना लिख कर रखने की जरूरत है। हमारे यहां जब कभी ऐसा हादसा या ताजियत या खुशी होगी, आप हमारे यहां आएंगे, आप कुछ लेकर क्या हो तब भी, ना लेकर क्या है तब भी हमें कोई गिला और कोई मुतालबा नहीं होगा, और लिख कर रखने की जरूरत नहीं है, ये तो लेकर जाने वाला। लेने वाला शख्स जो है वो नियत करे, जब इन्होंने हमारे यहां लाया तो जब इनके यहां होगा तो हम भी जरूर लेकर के जाएंगे। तहादौ तहाबू, हदिया दिया और लिया करो, मोहब्बतें बढ़ेंगी। मगर ये हदिया लेने और देने के लिए नोट कर करके रखना और इजाफों के साथ लाजिम करना, यह काबिल इस्लाह चीज है। मोहम्मद सदी खान कुफवाड़ा से, अगर कोई शख्स बावजू हो और उसकी नजर किसी की शर्मगाह पर पड़ जाए तो क्या, या अपनी शर्मगाह पर नजर पड़ जाए तो क्या वजू टूट जाता है? जवाब है कि इसकी वजह से वजू नहीं टूटता है। अगर किसी इंसान का वजू बरकरार नहीं रहता तो नमाज कैसे अदा करेगा? जवाब यह है कि अगर वजू बरकरार नहीं रहता तो उसको मसला पूछना पड़ेगा कि वो वजू के बरकरार न रहने की वजह से माजूरी में दाखिल हो गया या नहीं। वजू बरकरार नहीं रहता, इसकी 2 किस्में हैं, या तो इतना ज्यादा उज्र पेश आ रहा है कि आदमी वजू करके नमाज के अखीर तक अपना वजू बचा नहीं पाता, इस दर्जे का अगर उज्र है तो शरीयत में यह माजूर हो जाता है, उसको शरीयत ने इजाजत दी है, नमाज का वक्त जो शुरू हो जाएगा वो वजू कर लें और वजू करने के बाद नमाज पढ़ना शुरू कर दें, इस बीच में अगर वो उज्र हो जाता है तो वो माफ है और ये वजू अगली नमाज के वक्त तक रहता है। लेकिन अगर इतनी कसरत से ये उज्र नहीं पेश आ रहा है तो फिर जो ही वजू टूट जाएगा नया वजू करना पड़ेगा। तफसील के साथ ये मसला समझना होता है और उसके लिए जरूरी है कि आदमी किसी जानने वाले मुस्तनद मुफ्ती के पास जाए और वो आमने सामने बैठाकर तफसील से बात समझाएंगे। शबीर अहमद श्रीनगर से, अगर जहरी नमाज में किसी इमाम साहब ने पहली रकात में सूरह नास, दूसरी रकात में सूरह पलक पढ़ा तो नमाज अदा होगी या नहीं? यानी कुरान करीम तरतीब के खिलाफ पढ़ा गया, तो जवाब यह है कि नमाज अदा है, नमाज दुरुस्त है। तरतीब के खिलाफ कुरान करीम पढ़ने से नमाज में कोई फर्क नहीं पड़ता, ना सजदा वाजिब होता है ना नमाज फासिद होती है। अलबत्ता जान बूझ कर तरतीब के खिलाफ पढ़ना कुरान करीम के हक को जाया करना है, लेकिन नमाज पर उसका कोई असर नहीं पड़ता। अगर किसी शख्स ने पहली रकात में कुरान पर नास पढ़ी तब सवाल यह कि दूसरे रकात में वो क्या पढ़ेगा, तो जवाब यह है कि उस इंसान के लिए 3 ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर 1, कुलौज बरबे नास जो ही उसने स्टार्ट कर दी तो 4 आयतें कुलौज बरबे नास की पहली रकात में पढ़े और 3 आयतें दूसरे रकात में, क्योंकि सूरह कुलौज बरबे नास में 7 आयतें हैं। कुल अऊदु बिरब्बिन नास, मलिकिन नास, इलाहिन नास,
मिन शर्रिल वसवास, यहां पर रुकू करें। अगले रात में जब खड़ा हो जाएगा तो फिर पढ़ेगा मिन शर्रिल वसवास अल-खन्नास अल्लज़ी युवस्वसु फी सुदूरिन नास मिन अल-जिन्नति वन-नास। फिर इस तरह से तरतीब की खिलाफ वर्जी लाजिमी नहीं आएगी। दूसरा तरीका उसका यह है कि जो पहली रकात में कुल रब्बिन नास पढ़ी, दूसरी रकात में भी कुल रब्बिन नास ही पढ़े, तो एक सूरत दो आयतों में पढ़, दोनों रकातों में पढ़ी गई, तब भी तरतीब की खिलाफ वर्जी नहीं हुई, नमाज अदा हो जाएगी। और तीसरी सूरत यह है कि पहली रकात में कुल रब्बिन नास पढ़ी, दूसरे रकात में अलिफ लाम मीम ज़ालिक किताब ला रैब फीह से दो आयतें पढ़ें बशर्ते कि याद हों, ये तीन हद शर्त। लेकिन अगर किसी ने पहली रकात में कुल रब्बिन नास पढ़ी और दूसरी रकात में उसने बाद वाली पहली वाली कोई सूरत यानी कुल हुवल्लाह वगैरह पढ़ी, तो इसकी वजह से नमाज में कोई फर्क नहीं पड़ता, जैसा कि अर्ज किया गया। जनाब मुफ्ती साहब से जानना चाहते हैं कि वलीमे की शरई हकीकत क्या है। जवाब यह है कि वलीमा सुन्नत है और अपनी हैसियत के मुताबिक करना सुन्नत है। हैसियत से बढ़ करके वलीमा करना नमो और नुमाइश है, यह दिखलावा है। वलीमा उतना ही जितनी माली पोजिशन है, उस वलीमे में भी इख्तलात मर्द जम नहीं होना चाहिए, उस वलीमे में भी फजूल खर्ची नहीं होनी चाहिए, उस वलीमे में भी खाना जाया नहीं किया जाना चाहिए, उस वलीमे में भी गरीबों को धक्के नहीं लगने चाहिए, तब ये वलीमा सुन्नत है। और वलीमे का वक्त जो है वह है जब रुख्सती हो जाए और पहली मुलाकात मियां बीवी में हो चुकी हो, उसके बाद फिर वलीमा किया जाए, वही मसनून है और 7 दिन तक वलीमा कर सकते हैं। शरीयत ने बेटों और बहनों को वालिद के विरासत में हिस्सा दिया है, यकीनन शरीयत ने खातून का हिस्सा रखा है जब ये बेटी हो तब, जब ये मां हो तब, और जब ये बीवी हो तब, तीनों सूरतों में लाजमी हिस्सा है। मां को हर हाल में हिस्सा मिलेगा, बेटी को हर हाल में हिस्सा मिलेगा, और इसी तरह से बीवी को हर हाल में हिस्सा मिलेगा। बहनों को बाज हालतों में हिस्सा मिलता है और बाज हालतों में नहीं मिलता है। जिनका केस होता है वो सामने लाते हैं कि फला आदमी की वफात हो गई, आगे औलादें जो है वो ये हैं, उस वक्त देखा जाता है कि बेटों को कितना और बेटियों को कितना, भाइयों को कितना और बहनों को कितना। बहरहाल भाई और बहन बाज हालात में हिस्सा लेते हैं, बाज हालात में हिस्सा नहीं लेते हैं, और बेटियां जो है वो हर हाल में हिस्सा लेती हैं, माएं हर हाल में हिस्सा लेती हैं, बीवियां हर हाल में हिस्सा लेती हैं। और कुरान करीम अल्लाह ताला शानहु हिस्सों को बयान करके कहते हैं तिल्का हुदूदुल्लाह, अल्लाह की कायम की दी हुई हदें हैं, इनकी पाबंदी करो। वमन यतअअ हुदूदल्लाह फकद ज़लम नफ्सहु, जो अल्लाह की कायम करता है हुदूद की पामाली करते हैं, उन्हें अपने ऊपर जुल्म किया। तो इसलिए आज हमारे माशरे में जिन चंद बातों की इस्लाह की बहुत ज्यादा जरूरत है, उसी में है औरतों के वरासत के मामले में जो इस्लामी अहकाम हैं उनको अच्छी तरह से समझा जाए, उस पर अमल किया जाए। मोहम्मद इमरान तिलगाम पटन से सवाल करते हैं, नमाजी के आगे से गुजरना, नमाजी के आगे से गुजरना सख्त तरीन गुना है। अल्लाह के नबी आसान ने फरमाया अगर नमाजी के आगे से गुजरने वाले को पता चल जाए ये कितना बड़ा गुना है, तो 40 तक इंतजार करना गवारा कर लेगा। 40 दिन, 40 हफ्ते, 40 महीने, 40 साल, ये वजाहत हदीस में नहीं है, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत है। और दूसरी एक हदीस में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर किसी को पता चल जाए नमाजी के आगे से गुजरने का गुनाह कितना है, तो 100 साल तक खड़ा इंतजार करना पसंद करेगा। इसे नमाजी के आगे से हरगिज नहीं गुजरना चाहिए। बड़ी मस्जिद में 3 सफों के आगे से गुजरने में इजाज़त है, छोटी सफों में नमाजी के आगे से गुजरना ही नहीं है। छोटी मस्जिद और बड़ी मस्जिद का मैयार जो है वो ये कि जो मस्जिद 36 हाथ लंबी और 36 हाथ छोटी चौड़ी है ये बड़ी मस्जिद है, और जो उससे कम है वो छोटी मस्जिद है। अलबत्ता नमाज पढ़ने वाले की भी जिम्मेदारी है कि जब उसे अंदाजा हो कि लोग सामने से गुजर सकते हैं, उसको ऐसी जगह पर नमाज पढ़नी नहीं चाहिए जहां लोगों के गुजरने की मजबूरी हो। चंद मिनट वो इंतजार करें, जब लोग निकल जाए तब वो नमाज शुरू कर दें, या अगली सफ में जाकर के नमाज अपनी पढ़नी। इसमें दोनों की इस्लाह को सुधार करना जरूरी है। नमाज पढ़ने वालों को चाहिए कि उस जगह नमाज पढ़ें जहां लोगों को गुजरना ना पड़े, और नमाज से के आगे गुजरने वाले को चाहिए चंद मिनट इंतजार करें नमाजी के आगे से न गुजरे। हाँ, ये मजबूरी उस वक्त पड़ती है जब किसी आदमी की रकातें छूट गई हो और वो छूटी हुई रकातें पढ़ने के लिए खड़ा हो गया है, अब अगला आदमी जो है वो गुजरने में मजबूर है, उसके लिए हुक्म है कि इंतजार करें और नमाजी के आगे से न गुजरे। हमें से अक्सर लोग फजर की नमाज के बाद आराम करते हैं, क्या यह अमल दुरुस्त है? जवाब है दुरुस्त है, इसमें कोई हर्ज नहीं है। क्या हाफ टी शर्ट पहनकर नमाज अदा होती है? जवाब है कि हाँ, नमाज अदा हो जाती है। ये नहीं कहा जाएगा कि नमाज अदा नहीं होती है हाफ टी शर्ट पहनकर के नमाज की दुरुस्तगी का फैसला हो चुका है। इस्लाम में खवातीन का खतना, जवाब यह है कि इस्लाम में खवातीन का कोई खतना नहीं है। यह अरब के बाज बद्दू कबाइल के अंदर या आज कहीं अफ्रीकन मुल्कों के अंदर कुछ हफ्शियों के अंदर हो सकता है ये रिवाज होगा। इस्लाम में खवातीन के हुक्म का, खवातीन के खतने का न कोई हुक्म है, न कोई शर्त है, न कोई तहसीन है, हरगिज नहीं है। और ये इस्लाम को बदनाम करने के लिए कुछ लोग मौजू बना देते हैं, ये जाने बगैर कि इस्लाम ने इसका तो हुक्म दिया ही नहीं है।
मोहम्मद अशरफ चाडूरा, अकीका की शरी हैसियत क्या है? जवाब, एक अकीका करना सुन्नत है। जब बच्चा अल्लाह ताला अता फरमाएंगे तो सातवें दिन या चौदहवें दिन या इक्कीसवें दिन गुंजाइश अगर हो तो लड़के के पैदा होने पर दो बकरे, लड़की के पैदा होने पर एक बकरा जबा किया जाए, और गोश्त जो है उसी तरह जिस तरह से कुर्बानी का गोश्त होता है उसी तरह से अपने घर में भी रख सकते हैं, पड़ोसियों रिश्तेदारों को दे सकते हैं, आम गरीबों में तकसीम कर सकते हैं। इदरीस अहमद साहब सोपुर से सवाल करते हैं, क्या तहज्जुद की नमाज जमात के साथ पढ़ सकते हैं? जवाब है कि नहीं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने तहज्जुद की नमाज जिंदगी भर अदा फरमाई, मगर आपने तहज्जुद की जमात की न तरगीब दी, न तहज्जुद की जमात का एहतमाम कराया, न आपने खुद तहज्जुद की जमात करवाई, न अपने घर में, न मस्जिद के अंदर। रमजान शरीफ के अंदर हजरात सहाबे किराम ने आपके इक्तदा में जो नमाज पढ़ी थी, जो नमाज बाद में तरावीह करार पाई, वो नमाज जमात तो हुई है, लेकिन इसके अलावा बाकी पूरे साल आप अलैहि सलाम ने तहज्जुद की जमात नहीं कराई है, इसलिए तहज्जुद की नमाज जमात के साथ नहीं पढ़ी जान। तहज्जुद दरअसल इंफिरादी अमल है, ये बंदे का अल्लाह का मामला है, इसलिए जमात के साथ इंसान रह करके उसकी कैफियत कुछ और होती है, और तन्हाई में जब अंधेरा करके जब बंदा अल्लाह के सामने खड़ा होता है और उसकी सोच ये हो कि इस वक्त अल्लाह बराह रास्त मैं अल्लाह से मुखातिब हूं और अल्लाह मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, और साथ में अगर ये सोच आ जाए कि इस वक्त अल्लाह की तरफ से ऐलान हो रहा है हल मिन साइलिन फाउती, अल्लाह के कौन है मांगने वाला मैं अता करूंगा, अगर ये क्योंकि हदीस में है, जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक इरशाद है जो हदीस की तमाम किताबों में है, आपने इरशाद फरमाया यनज़िलु तबारक व तआला इला समाई दुनिया फी कुल्ली लैलतिन व फी रिवायतिन यनज़िलु तबारक व तआला फी कुल्ली इला समाई दुनिया फी आखिरी लैला, रात के आखिरी हिस्से में और एक हदीस में हर रात में, फयकूल हल मिन साइलिन फअउती इला आखिरी। तो ये जहन में रखा जाए कि अल्लाह की तरफ से इस वक्त ऐलान हो रहा होगा और मैं अल्लाह के सामने इस वक्त खड़ा हूं। दूसरा सोचा जाए उस वक्त कुरान करीम में अल्लाह ताला शानो फरमाते हैं मेरे बंदे वो हैं इबादुर रहमान अल्लज़ीन यबीतून लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा, जो अल्लाह के सामने खड़े रहते हैं, कभी खड़े हैं, कभी क़याम में, कभी सजदे में। तो उस वक्त तहज्जुद पढ़ने वाला सोचे मैं इस पर अमल कर रहा हूं। कुरान करीम में अल्लाह ताला शानो फरमाते हैं अपने खास बंदों जिनके लिए जन्नत के वादे हैं, फरमाते हैं ततजाफा जुनूबुहुम अनिल मदाजिअ यद्उना रब्बहुम खौफन व तमअ, मेरे वो खास बंदे जो जन्नत के मुस्तहिक हैं उनके जिस्म बिस्तरों से अलग रहते हैं, अल्लाह से गिड़गिड़ा कर और अल्लाह से उम्मीदें वाबस्ता करके वो अल्लाह से मांगते हैं। तो ये सोच करके जब तन्हाई में इंसान तहज्जुद पढ़ता है उस तहज्जुद की कैफियत और लज्जत ही कुछ और होती है। बारह तहज्जुद की नमाज जमा के साथ नहीं पढ़ी जाएगी। उमर फारूक इस्लामाबाद से सवाल करते हैं कफन पर लिखने का शोर शरे हुक्म क्या है? जवाब है कफन पर लिखने का अमल न अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का, न सहाबा का, न ताबईन, न फुकहा, न मुहद्दिसीन, न औलिया किराम। कफन ऐसी चीज नहीं जिस पर कोई चीज लिखी जाए। जाहिर है मुर्दे को कफन में लपेटा गया, कब्र में दफन किया गया, कुछ अरसे के बाद मुर्दा भी मिट्टी का हिस्सा हो जाएगा और कफन भी मिट्टी के अंदर गल सड़ करके खत्म हो जाएगा। तो इस पर लिखना दर हकीकत उन कलिमात मुबारका की तौहीन है, इसलिए कफनों पर हरगिज नहीं लिखना चाहिए। मोहम्मद अशरफ लोन साहब को फाड़ा, अगर कोई शख्स सुन्नत अदा कर रहा है और जमात खड़ी हुई तो क्या सुन्नत मुकम्मल अदा करनी चाहिए? जवाब में जवाब यह है अगर फजर की सुन्नतें अदा कर रहा है और जमात खड़ी हो जाए तो फजर की सुन्नतें मुकम्मल करेगा, तब जमात में खड़ी कर जमात में शामिल होगा। और अगर जोहर से पहले की सुन्नत अदा कर रहा है, अगर एक रकात हुई है तो दो रकात अदा करें, दो रकात पर सलाम फेरे, फिर जमात में खड़ा हो जाए, उसके बाद फिर फर्जों के बाद ये चार रकात दोबारा सुन्नत पढ़े, फिर दो रकात सुन्नत पढ़े। और अगर असर से पहले की सुन और अगर जोहर से पहले की सुन्नतें पढ़ा, दो रकात पढ़ी और जमात खड़ी होगी तो दो पर सलाम फेर दे, और अगर ये जोहर से पहले की सुन्नत पढ़ रहा था और तीन रकातें हो चुकी हैं और जमात खड़ी हो गई तो एक रकात और मिलाए, अब इसकी सुन्नतें अदा हो गई, फिर जमात के साथ शामिल होना चाहिए। मोहम्मद वसीम हाजिन बालीपुरा से सवाल करते हैं अगर कोई एतकाब में बीमार हो जाए तो क्या हम उसे डॉक्टर के पास ले जा सकते हैं? जवाब यह है कि कोशिश ही करनी चाहिए कि अगर कोई आदमी एतकाब में बीमार हो जाए तो दवाई वहीं लाई जाए, डॉक्टर वहीं लाया जाए, वहीं उसे दवाई दी जाए ताकि दवाई भी मिल जाए और तशखीस भी हो जाए और फिर बाद में एतकाब भी कंटिन्यू रहे। लेकिन अगर खुदा न खास्ता बाहर निकाल कर डॉक्टर के पास ले जाना लाजिम हो तो उसको एतकाब तोड़ देना होगा और डॉक्टर के पास जाना होगा। उसके बाद जब वापस आएगा अगर उसको मस्जिद में रहने की पोजीशन है तो वो कजा की नियत करके मस्जिद में बैठ जाए, कजा की नियत करके, क्योंकि एतकाब तो टूट चुका है, अब उस टूटे हुए एतकाब की कजा करनी है, कजा की नियत करके मस्जिद में बैठ जाए और फिर ईद तक वहीं रहे। और अगर वो मस्जिद में नहीं आ सकता, अपने घर चला गया, तो फिर ईद के बाद रमजान के बाद जब वो सेहतियाब होगा तो फिर
किसी एक दिन 24 घंटे का एतका मस्जिद में करना होगा रोजे की नियत के साथ, ताकि वक्त ज्यादा हो जाए। अमान इबन अहमद का सवाल है, हमारे कश्मीर में फेमिनिज्म बहुत फैल रहा है, मुस्तकबिल में यह काफी परेशानियां जैसी बेदीन बेहयाई पैदा करेगा, इसलिए उलमा से दरख्वास्त है उसके मुतालिक अवाम को तंबीह करें और अइमा मसाजिद को भी हिदायत दी जाए। इस पर इस वक्त इख्तसार के साथ मैं सिर्फ चंद बातें अर्ज करूंगा। नंबर एक, इस्लाम ने औरतों को जो हुकूक दिए हैं इनसे ज्यादा हुकूक दुनिया के किसी मजहब ने औरत को नहीं दिए। इस्लाम ने औरत को जो दर्जा और जो अजमतें दी हैं दुनिया में किसी मजहब ने इस औरत को इससे ज्यादा अजमत और दर्जा नहीं दिया है। इस्लाम ने औरत के तहफ्फुज के लिए जो अहकाम दिए हैं इनसे ज्यादा बेहतर अहकाम दुनिया के किसी इज्म के पास नहीं है। अब हुकूक निस्मा के नाम से और आजादी निस्मा के नाम से, तानीसियत या फेमिनिज्म के नाम से जो तहरीकें चल रही हैं, ये सिर्फ औरत को नंगा करने, घरों से बाहर निकालने, कल्बों में नचाने, आवारा बनाने और जिनसी बेहरावर के शिकार बनाने और जिनसी तौर पर तबाह बर्बाद करने का खुलासा है, इसके अलावा कुछ नहीं है। इसलिए मुसलमान मर्दों को और मुसलमान औरतों को चाहिए फेमिनिज्म और इस तरह के तमाम फितनों से अपने आप को दूर रखें। मगरब की बेशुमार चीजें बहुत अच्छी, बहुत काबिल तकलीद हैं, वो चीजें तो यहां के लोग लेते नहीं हैं, और जो वहां काबिल इस्लाह हैं, जिन तबाहियों की वजह से खुद मगरब बिलक रहा है, वो तबाहियां बड़े शौक के साथ यहां के लोग अपना रहे हैं। बाकी मजहब के लोग, चूंकि उनके हम उनके औरतों पर तरह तरह के मजालिम होते थे, उन मजालिम के खिलाफ उनकी औरतों ने अपने हुकूक हासिल करने के लिए अगर तहरीकें चलाई हैं तो उनको हक है, मगर इस्लाम ने तो औरत के तमाम हुकूक अदा किए हैं, इज्जत, माल, वरासत, हिफाजत, इस्मत, ये सारी चीजें औरत को मुहैया है। अब अगर कुछ लोग चाहते हैं औरत घर में न रहे बाहर आ जाए और अपने बीवी बच्चों और शौहरों और अपने घर वालों की खिदमत न करे, ये होस्टेस बने, वो सेल्स गर्ल बने, वो होटलों में नाचने गाने वाली बने, अगर इसका नाम इज्जत है तो इस्लाम इसको सख्ती के साथ रद्द कर देता है। ये दूसरे माशरों का अमल होगा, इस्लामी माशरे में इसके कोई गुंजाइश, इस्लामी माशरा मिसाली माशरा मदीने का माशरा था, उस मदीने के माशरे में औरतों को आजादी तो थी मगर बेहयाई की और उरियानियत की और नंगे नाच की आजादी नहीं थी। औरतें खुद मुख्तार थी मगर खुद मुख्तारी के माना वो नहीं है जो आज के लोग समझते हैं। जैसे सवाल किया जा रहा है कि जनाब औरत आजादी से बाहर जा सकती है, जवाब है औरत आजादी के साथ बाहर जा सकती है मगर बेहयाई और उरियानियत के साथ नहीं। उरियानियत के साथ बाहर जाने का नाम आजादी नहीं है। आजादी के माना यह है कि औरत को जब जरूरत पड़े वो डॉक्टर के पास जा सकती है, औरत को जरूरत पड़े वो चीज खरीदने जा सकती है, औरत को जरूरत पड़े वो बाहर अपनी जरूरत के कामों के लिए जा सकती है, इस तरह में आजादी के साथ जाना। लेकिन उनवान है कुछ और मकसद है कुछ और। बहरहाल फेमिनिज्म अवल तो यहां कश्मीर में अंदाजा ये हमारा यह है कि अभी तक नहीं आया, लेकिन अगर कुछ नौजवान चाहते हैं, कुछ मर्द या कुछ औरतें इस फितने का शिकार हो रहे हैं, उनको मुतरब हो जाना चाहिए। ये सिर्फ धोखा है और सिर्फ बर्बादी का रास्ता है और कुछ नहीं है। इस्लाम ने जो आपको तहफ़ अदा किया है उससे बेहतर तहफ़ और कहीं नहीं मिल सकता है। हाँ, अगर मुसलमान मर्द इस्लामी तालीमात की खिलाफवर्जी करते हुए अपनी औरतों पर जुल्म करते हो, जुबानों के जरिए से, रवैयों के जरिए से, माली एतबार से, तो ये मर्दों का जुर्म है, इस्लाम का जुर्म नहीं। उन मर्दों का सुधार करने की जरूरत है, न कि इस्लाम के खिलाफ। फेमिनिज्म के नाम पर जो तहरीक चल रही है, अगर वो इस्लाम के जायज हुकूक तक महदूद है तो मुसलमान उसकी तायीद कर सकते हैं, लेकिन अगर वो फेमिनिज्म के नाम पर औरत के हुकूक के नाम पर उसको नंगा करना, उसको बेहया बनाना, उसको सिकंड टाइट पहनाना और उसको कल्बों में नचाना और सेल्स गर्ल और गर्लफ्रेंड बनाने की मुहिम हो, तो इस्लाम उसको दूर से रिजेक्ट करता है और हमें हरगिज न वो कबूल है। और जो लोग ललचाई हुई नजरों से उनके पीछे चलते हैं उनका रास्ता कुछ और है, और मोहम्मद रसूलुल्लाह की पाकीजा बेटी फातिमा और मोहम्मद रसूलुल्लाह की पाकीजा बीवी आयशा का रास्ता कुछ और है। मुसलमान औरत के लिए आयशा और फातिमा आइडियल है, मुसलमान औरत के लिए नाचने और गाने वाली और वो औरतें जो ये कहती हैं मेरा जिस्म मेरी मर्जी, वो मुसलमान औरत के लिए आइडियल नहीं है। जो औरतें ये कहती हैं मेरा जिस्म मेरी मर्जी, उनके रातें जो हैं वो जहां गुजरती हैं वो वहां अपनी रातें गुजारें। मुसलमान औरत की रात अपने घर के अंदर अपने वालदेन अपने शौहरों की खुशियों के साथ रातें गुजरती हैं,
मुसलमान औरत को इसी पर मुतमईन और खुश रहना चाहिए। और अगर इसे बाहर पर निकलना चाहती है तो आगे बाहर निकल करके क्या क्या होता है ये यूरोप के उन औरतों से पूछा जाए जो उन मुआशरों में जिनसी इस्तेहसालियों का शिकार हो होकर और बाद में इस्लाम की तरफ आती हैं, और वह कहती हैं काश हमें पहले यह मालूम होता इस्लाम हमें इस तरह से बचाता है। बहरहाल फेमिनिज्म के नाम पर अगर कुछ यहां फैल रहा है, यकीनन यहां के उलमा और अइमा की जिम्मेदारी है कि वो इस पर जरूरत पड़े तो गुफ्तगू करें। आइंदा इंशाल्लाह किसी मौके पर मैं फेमिनिज्म की पूरी तारीख और फेमिनिज्म शुरू होने की वजूहात और उसके जरिए से क्या हासिल हो सकता है और क्या खराबियां होती हैं और मुसलमान खातून को फेमिनिज्म फेमिनिस्ट बनने की जरूरत है या नहीं, इस पर तमाम पर गुफ्तगू करूंगा। खुलासा यह है कि एक मुसलमान औरत को इस्लाम के देवे हुकूक पर आंख बंद करके मुतमईन रहना चाहिए। इसके अलावा और कोई हक नहीं है जो तुम्हें कहीं और से ढूंढना है। इसके अलावा अगर कुछ और अगर है तो सिर्फ औरियानियत फहाशियत जिनसी बेरारवी है, इसके अलावा और कुछ नहीं है। और मुसलमान मर्दों को चाहिए कि वो बाप बनकर अपनी बेटियों के हुकूक अदा करें, शौहर बनकर अपनी बीवियों के हुकूक अदा करें, औलाद बनकर अपनी माओं के हुकूक अदा करें और भाई बनकर अपने बहनों के हुकूक अदा करें। जब हमारा बाप अपनी बेटी, हमारा शौहर अपनी बीवी, हमारा भाई अपनी बहन और हमारा बेटा अपनी माँ के हुकूक अदा करेगा, ये औरत इस दुनिया में ही जन्नत वाली जिंदगी गुजारती है। उसको कहीं किसी तरफ से कोई परेशानी कोई खतरा नहीं है, जैसे इस्लाम के मिसाले मुआशरों में रहा है। और अगर मर्द की एक गलतियां करते हैं तो इल्जाम लोग इस्लाम पर देते हैं, और अच्छी तरह से समझना चाहिए। एतराज करने वालों को पहले तय करना चाहिए वो इस्लाम पर एतराज कर रहे हैं या मर्दों के गलत रवैयों पर। अगर मर्द जालिमाना तौर पर गलत तरीके से तलाक देते हैं एतराज इस्लाम पर नहीं आना चाहिए, इन मर्दों का सुधार करना चाहिए। और मर्दों को भी समझना चाहिए अपने गलत रविश की वजह से वो इस्लाम के लिए कलिंक और दाग बन जाते हैं। अपने रवैयों को ठीक करें, मुसलमान बनकर अपने शौहरों अपनी बीवियों के साथ जिंदगी गुजारें। इस सिलसिले में मैं जुमला अर्ज करना चाहूंगा, ये जुमला याद रखा जाए, शौहर अपनी बीवियों के साथ मोहब्बतों और शफकतों का वो सलूक करें कि बीवियां कहनी चाहिए जैसा शौहर अल्लाह ने हमें अता किया ऐसे हर एक को मिलना चाहिए। और बीवियां अपने शौहरों के साथ मोहब्बतों और शफकतों का वो सलूक करें कि शौहर कहना चाहिए जैसी वफादार और पाक दामन और मोहब्बत करने वाली बीवी मुझे मिली है ऐसा मुझे हर एक मिलनी चाहिए। शौहर कहना चाहिए या अल्लाह अगर मैं जन्नत में गया तो मेरी जन्नत अधूरी होगी अगर मेरी ये बीवी साथ न हुई। और बीवी कहनी चाहिए या अल्लाह मेरी जन्नत की सारी खुशियां अधूरी होगी अगर मेरा शौहर मेरे साथ न हुआ। बाप अपनी बेटी के साथ इतना हुस्न सुलूक करे, बेटी कहनी चाहिए मुझे फख्र है मैं मुसलमान बाप की बेटी हूं। भाई अपनी बहनों के साथ ऐसा हुस्न सुलूक करें कि बेटी बहनें कहनी चाहिए हमें फख्र है हमें अपने, और माँ बेटे अपनी माओं के साथ इतना हुस्न सुलूक करें कि माँ कहनी चाहिए कि मुझे फख्र है वह अपने बेटों पर, जैसे कि हमारी माँ फख्र करती हैं अपने बेटों पर। जब बेटा आता है और अपनी माँ के पाँव को चूमता है, हमारे नबी ने फरमाया माँ के पाँव के नीचे जन्नत। हमारे नबी ने फरमाया जिसकी बहन वापस आ गई अपने आप को खिलाने से पहले अपनी बहन को खिलाओ। और हमारे नबी ने फरमाया जिसको अल्लाह ने बेटी अता की हो और उसने बेटी की तरबियत भी की और अच्छी तरह रिश्ता किया वो और मैं ऐसी जन्नत में जाएंगे। दुनिया की तमाम कौमें सुने, और तमाम वो मुसलमान जो दूसरे मुआशरों से मुतासर होकर और दूसरे इज़्मों से मुतासर होकर के उनके मुंह में पानी आ जाता है वो सुन लें कि मोहम्मद रसूलुल्लाह ने माँ को जो दर्जा दिया है वो भी औरत है, किसी ने यह दर्जा नहीं दिया। मोहम्मद रसूलुल्लाह ने बेटी को जो दर्जा दिया है वो भी औरत है, किसी ने यह दर्जा नहीं दिया। और मोहम्मद रसूलुल्लाह ने बीवी को जो दर्जा दिया है वो भी एक औरत है, किसी ने नहीं दी। दुनिया को आके बाकी मुआशरे देखें उनके यहाँ माओं का हाल क्या है, उनके यहाँ बेटियों का हाल क्या है और उनके यहाँ बहनों का हाल क्या है, उनके यहाँ बीवियों का हाल क्या है। हाँ, हुकूक निस्वा के नाम पर औरत को नचाना, हुकूक निस्वा के नाम पर औरत को नंगा करना और हुकूक निस्वा के नाम पर औरत को दफ्तरों में अपनी हवसनाक निगाहों और अपने बुरे जज्बात का शिकार बनाना जो मगरिब में और मगरिब के परस्तिश करने वाले यहां के लोगों में राइज है, इस्लाम उसको सख्ती के साथ पहले से रद्द करता। इस्लाम इफ्फत पाकदामनी हया और वकार का दीन है, संजीदगी का दीन है। अल्लाह ताला शान हो यह दीन समझना भी आसान फरमाए और जहां गलतफहमी हो अल्लाह ताला वो गलतफहमी दूर कर दे। पीर अब्दुल जलील साहब बारामूला से सवाल करते हैं, अगर किसी को फजर से पहले पढ़ी जाने वाली दो रकात सुन्नत छूट गई क्या वो इशराक के वक्त सुन्नत अदा कर सकता है? जवाब है यकीन इशराक के वक्त सुन्नत अदा कर सकता है, और इशराक की नमाज अलग और फजर की सुन्नतें अलग अदा की जानी चाहिए। एक अहम तरीन सवाल है कि अभी इंशाल्लाह दो रोज के बाद जुमे के दिन ईद होगी
तो अगर जुम्मा और ईद की नमाज दोनों एक दिन जमा हो गई तो क्या हमें जुम्मा पढ़ना है या नहीं? जवाब है, जुम्मे की नमाज फर्ज है, जुम्मे की नमाज सख्त तरीन फर्ज है, ईद की नमाज तो सिर्फ सुन्नत है। इसलिए जो लोग ये समझते हैं कि ईद और जुम्मा अगर एक जगह जमा हो गया तो जुम्मा माफ हो जाता है, वो गलत समझते हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने कहीं नहीं फरमाया कि जिस जब तुम्हें ईद और जुम्मा जमा हो जाए तो ईद पढ़ो जुम्मा तुम्हारा फारिग हो गया, हरगिज़ नहीं। हदीस ये है कि गांव के कुछ लोग जो अपने इलाके में न ईद पढ़ते थे न जुम्मा पढ़ते थे, उनके यहां न ईद फार, वो जब ईद के दिन मस्जिद मदीना तैयबा आए, ईद की नमाज से फारिग हो गए, तो अब उनको या तो जुम्मे की नमाज तक इंतजार करना था या उसी वक्त वापस निकल सकते थे। तो अल्लाह के नबी ने उनको इजाजत दी कि तुम चाहो तो ईद की नमाज पढ़ करके वापस तुम जा सकते हो, क्योंकि उन पर जुम्मे की नमाज फर्ज थी ही नहीं। अल्लाह के नबी ने यह तो नहीं किया कि मदीने में रह करके मदीने वालों से कहा आज चूंकि हमने ईद की नमाज सुबह पढ़ ली लिहाजा जुम्मा माफ हो गया, हरगिज नहीं। इसलिए अगर इस साल जुमे की नमाज और ईद की नमाज एक साथ जमा हो गई तो हम ईद की नमाज भी अदा करेंगे और जुमे की नमाज भी अदा करेंगे। और अगर कोई आदमी यह समझता है कि नहीं साहब ईद की नमाज अदा करने से जुमा भी साकित हो गया, तो यह उनकी सोच अलग हो सकती है, मगर जुमे की नमाज तो लाजिम होती है जवाल के बाद, तो जो नमाज अभी लाजिम ही नहीं हुई है वो ईद की नमाज पढ़ने से वो नमाज कैसे अदा हो जाएगी? बहरहाल इस इल्मी सवाल का जवाब वो खुद ढूंढेंगे। अब तक 1400 साल की तारीख का जो मसलक रहा है चारों इमामों का वो ये है कि जुमे की नमाज और ईद की नमाज एक दिन जमा हो जाए, ईद की नमाज अपने वक्त पर पढ़ी जाएगी वो इशराक के बाद होती है, जुमे की नमाज अपने वक्त पर पढ़ी जाएगी वो जवाल के बाद होती है। दो नमाजें एक नहीं हुआ करती, न हो सकती हैं, और न एक नमाज के अदा करने से दो नमाजें अदा हो जाएंगी। अगर हमने कोई नमाज बगैर नियत के शुरू कर दी फिर कब तक हम नियत कर सकते हैं? जवाब यह है कि नमाज जब भी शुरू होती है नियत से ही शुरू होती है, नियत दिल के इरादे का नाम है। जब आप नमाज की जगह खड़े हो गए तो आपका कोई इरादा है, इसलिए तो आप नमाज के लिए खड़े हुए हैं, आपकी कोई नियत जरूर है तभी तो आप खड़े हो गए। जब आप अल्लाह उबर करेंगे तो अल्लाह उबर करते हुए आपके दिल में कोई ना कोई तो ख्याल है कि मैं फर्ज पढ़ रहा हूँ, सुन्नत पढ़ रहा हूँ, कौन से वक्त की पढ़ रहा हूँ, ये जो दिल में ख्याल आते हैं यही नियत है। अलग से जुबान से इस पर अलग से नियत करने की कोई जरूरत नहीं है। सवाल, क्या मगरिब के बाद सुन्नतों में अवाबीन की नियत कर सकते हैं? अफजल तो यह है कि मगरिब के बाद दो सुन्नतें अलग पढ़ी जाएं, मगरिब के बाद दो सुन्नतें अलग पढ़ी जाएं और अवाबीन की नमाज अलग पढ़ी जाए। लेकिन अगर कोई इंसान मगरिब की सुन्नतें अवाबीन की नियत कर ले तो उसकी भी गुंजाइश है। एक किसी भाई ने सवाल भेजा है, इस वक्त फलस्तीन के मुसलमानों पर सहियनों के जुर्म जब के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं, इस पर मुसलमान हुक्मरानों को उनके खिलाफ अपना रोल अदा करना है, उनकी जिम्मेदारी है, लेकिन इस सिलसिले में हम आवाम को क्या जिम्मेदारी है? दर हकीकत फलस्तीन के मुसलमानों के सिलसिले में इस्लाम जो उम्मत पर लाजिम करता है वो ये है कि तमाम मुसलमान हुक्मरानों से लेकर के अवाम तक तमाम अवाम पहले तय कर लें कि हमें इस्लाम का हुक्म पूरा करना है जो इस बारे में हमें इस्लाम हुक्म देगा। उसके बाद फिर दुनिया भर के तमाम मुस्तनद उलमा फलस्तीन के मसले के सिलसिले में इस्लाम का हुक्म बयान कर दें, जिस हुक्म को फॉलो करना तमाम हुक्मरानों से लेकर अवाम तक लाजिम हो और हुक्मरान ये तय कर लें। इसके बाद फिर तमाम मुस्लिम हुक्मरान एक फोरम तैयार तजवीज करें और उस फोरम का काम हो फलस्तीन के मुसलमानों की अमली मुआवनत करना और वहां पहुंच करके मुआवनत करना, और उसके बाद फिर अवाम मुसलमानों अमली मुआवनत करना, उस अमली मुआवनत करने के लिए जो कुछ उस वक्त की सूरत हाल का तकाजा होगा वो सूरत हाल की जाए। जब तक ये अमल नहीं होगा तब तक जुलूस निकालने वाले जुलूस निकालेंगे, झंडियां चलाने वाले झंडियां हिलाते रहेंगे, मजम्मती करारदादे पास करने वाले मजम्मती करारदादे पास करेंगे और बयान दागने वाले गरम गरम बयान देते रहेंगे, और उसके बाद जुल्म का सिलसिला चलता रहेगा यहां तक कि फलस्तीनियों का खात्मा होगा, मस्जिद अक्सा जो है वो मुकम्मल शहीद कर दी जाएगी और सहीनत का झंडा लहराएगा और ग्रेटर इसराइल वजूद में आएगा। दरअसल आज के तमाम मुस्लिम हुक्मरान अल्लाह के नबी और उन तमाम मुसलमानों जिन मुसलमानों ने बैतुल मक़दिस को उस वक्त से लेकर के
अपने उस जमाने तक आबाद रखा है, हजरत उमर इब्न खत्ताब से लेकर के सलाउद्दीन अय्यूबी तक, उन तमाम के सामने आज के मुस्लिम हुक्मरान, आज के मुस्लिम दौलतमंद, आज के मुस्लिम पॉलिसी मेकर्स और आज के अवाम जवाबदेह हैं, जवाबदेह हैं। आज के मुस्लिम हुक्मरान अपनी हुकूमतों, अपनी कुर्सियों और गैरों की गुलामियत की का तौक अपनी गर्दन में पहनकर जो सुब चुप साधे हुए हैं, इसका अंजाम बहुत बुरा निकलने वाला है, उनके हक में भी और उम्मत मुस्लिमा के हक में भी। बहरहाल इस वक्त अवाम कम से कम दुआओं का बहुत ज्यादा एहतमाम करें, फलस्तीन की इन जियालों की कामयाबी के लिए दुआएं करें, जो लोग वहां शहीद हो गए उनकी शहादत के कबूल होने की दुआएं करें, जो वहां औरतें बेवा और जो बच्चे यतीम हो गए उनको अल्लाह का आसरा मिल जाए इसके लिए दुआएं करें, इसराइलियों की बनी हुई तमाम चीजें मुकम्मल बायकॉट कर दी जाएं, और साथ में दुआएं करें कि मुसलमानों के गर्दनों पर जो सवाल मुसलमानों के बेजमीर और बेगैरत हुक्मरान हैं, अल्लाह ताला शानो या तो उनको सुधार कर दे या उनको गर्दनों से उतार कर और वहां ऐसी क़यादत अता फरमाए जो इस्लाम और मुस्लिम उम्मा के दीनी मफादा के मुहाफिज़ बन सकें। यही बात अर्ज की जा सकती है। और हजरत मौलाना अबुल हसन अली नदवी नवरल्लाह मरकदहू ने इस सिलसिले में मुतअद्दद मौकों पर जो वलवल अंगेज खिताबात फरमाए हैं वो खिताबात उम्मत के सामने रहें, तो बस वही इसका आखिरी और हतमी जवाब है। अल्लाह हमें शऊर की आंखें और ईमान की गैरत और हमियत दीनी अता फरमाए। वा खुदावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।